الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة العنكبوت أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون فقال عز وجل كما ورد في سورة ياسين ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون فقال جل وعلا كما ورد في سورة الحج ومنكم من يتوفى وَمِنْكُمْ مَنْ يُرَدُّ إِلَىٰ أَرْذَلِ الْعُمُرِ لِكَيْ لَا يَعْلَمَ مِنْ بَعْدِ عِلْمٍ شَيْئًا صدق اللہ العظیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی اللہم ربنا الہمنا رشدنا واعصمنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم وفقنا لما تحب وترضى وتقبل منا فانك خير المتقبلين امين يا رب العالمين چار ماہ سے زائد عرصے کے بعد اس آڈیٹوریم میں داخلہ نصیب ہوا ہے. دو ہفتے قبل جب میں نے اس کا ارادہ کیا تھا تو جو میری کیفیت اس وقت تھی اس میں مجھے محسوس ہوا تھا کہ اس ہال میں داخل ہونے کے لیے تین امکانات میرے لیے ہیں. اس سے پہلے واکر کی مدد سے ہموار زمین پر تو میں چل رہا تھا کافی دنوں سے اپنی اکیڈمی کے اندر، لیکن سیڑھی کا چڑھنا یہ میرے لیے ابھی ناقابل تصور تھا. ہمارا خیال یہ تھا کہ تین میں سے ایک صورت ہوگی، یا تو کسی پہلوان کی پیٹھ پر سوار ہو کر، اس لیے کہ یہ ہوا ہے تاریخ میں اور ہماری قریب کی تاریخ میں. مولانا محمد زکریا شیخ الحدیث رحمت اللہ علیہ وہ دونوں ٹانگوں سے معذور ہو گئے تھے. اب ان کا جو سفر ہوتا تھا وہ ایک نوجوان اچھا تنومند ان کے ساتھیوں میں سے، وہ بھی مولوی ہی ہوتا تھا، وہ انہیں اپنے کندھے پر سوار کر، کندھے پر نہیں پیٹھ پر سوار کر کے اور ادھر سے ادھر لے کر جاتا تھا. حال ہی میں مجھے ایک واقعہ سنایا ہے ہمارے شیخ رحیم الدین صاحب نے کہ وہ ملنے آئے تھے مولانا مفتی محمد شفیع صاحب سے رحمت اللہ علیہ، تو وہاں انہوں نے کہا کہ مولانا حضرت مفتی صاحب، جب تک میری ٹانگیں سلامت تھیں میں نے سفر بہت کم کیا، اب جب کہ میں دونوں ٹانگوں سے معذور ہو چکا ہوں تو میں پوری دنیا گھوم رہا ہوں. گھومنے کی شکل یہی تھی، میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا. وہ خاصے دہیم شہیم تھے، معمولی اکیرے بدن کے آدمی نہیں تھے، دوہرے بدن کے آدمی تھے، لیکن بہرحال ایک جوان تھا تنومند جو ان کا ساتھی تھا، وہ رہتا تھا ہر وقت ساتھ. میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ ہوائی جہاز کی سیڑھی چڑھ رہا ہے وہ شخص مولانا زکریا کو اپنی پیٹھ پر لیے ہوئے، جیسے کبھی بچوں کو ہم سوار کیا کرتے تھے اپنی پیٹھ پر. تو ایک امکانی صورت تو یہ تھی. دوسری امکانی صورت یہ تھی کہ تین چار افراد کرسی پر مجھے بٹھا کر اور کرسی اٹھا کر سیڑھی چڑھیں، جیسے ابھی کچھ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ میں اسٹیج پر جو آیا ہوں تو تین چار حضرات نے کرسی اٹھا کر اوپر رکھی، کیونکہ ان سیڑھیوں کے ساتھ کوئی ریلنگ نہیں ہے ورنہ شاید میں چڑھ جاتا ہاتھ کے سہارے سے. تیسری خواہش ہوتی تھی، لیکن اس کے بظاہر امکان نظر نہیں آ رہے تھے، کہ میں لفٹ کے ذریعے ہی سے اوپر پہنچ جاؤں. بہرحال اب سے کوئی ایک ہفتہ پہلے وہ جو پروگرام میرا تھا اور
वो फिर मंसूख हो गया था, यहां पर दर्स हुआ था सिर्फ अजीजम डॉक्टर आरिफ रशीद का। उसके फौरन बाद मुझे कुछ अपने जिस्म में तवानाई और अपने इरादे में एतमाद महसूस हुआ कि मैं सीढ़ी चढ़ सकता हूं अगर उस राइज ज्यादा न हो। तो जो मस्जिद की सीढ़ियां मेरे लिए बनाई गई थी कई साल पहले जबकि मुझे घुटनों की तकलीफ थी, वो 4.25-4.5 इंच के राइज की 7 सीढ़ियां हैं। वहां मैंने एक रेलिंग तो पहले थी, एक रेलिंग और लगवा ली और उसके सहारे कोई 5 दिन से मैं मस्जिद में 5 वक्ता नमाज के लिए जाना शुरू हो गया। ये बड़ी अच्छी पेशरफ थी। उसके बाद ख्याल आया कि अगर इस लिफ्ट में भी 2 हैंडल लगा लिए जाए जिन्हें पकड़कर मैं उसमें सवार हो जाऊं तो शायद कि अल्लाह ताला मुश्किल आसान कर दे। तो अल्हम्दुलिल्लाह कि वो शक्ल भी अल्लाह ने पैदा कर दी और आज मैं लिफ्ट के जरिए ही से ऊपर आया। और अगर कभी आना हुआ तो फिर अगर इन सीढ़ियों के साथ रेलिंग लगा दी जाए तो मैं शायद चढ़ भी सकूंगा खुद। बहरहाल शुक्र सद शुक्र के जमाज अब मंजिल रसीद, अल्लाह का शुक्र है, सदबार शुक्र है कि ऊंटनी अपनी मंजिल पर पहुंच गई है। मेरी आज की गुफ्तगू जो है वो न तो दर्स कुरान है न ही कोई जज्बाती किस्म का खुतबा है बल्कि कुछ जिसे अंग्रेजी में कहते हैं हार्ट टू हार्ट टॉक, दिल से बात हो और दिल तक पहुंच जाए। फारसी में इसके लिए बहुत उम्दा मकूला है, अज दिल खेजत बर दिल रेजत, जो बात दिल से निकलती है वो दिल ही में जा उतरती है। अल्लाह करे कि मेरी आज की गुफ्तगू इसी नौयत की हो। बहरहाल आज की मेरी गुफ्तगू 3 हिस्सों पर मुश्तमिल है, पहले से आप नोट कर लें। पहली बात जो आप में से बहुत से हजरात को नागवार गुजरे की पसंद नहीं होगी लेकिन मैं उसके असबाब अवाबिल उसके अल्टरनेट्स को बयान कर दूंगा। आज से लाहौर में मेरे इतवार के सुबह के दर्स कुरान का जो सिलसिला 40 बरस से जारी था मैं उसके खात्मे का ऐलान कर रहा हूं। 40 बरस, 65-66 में मेरा दर्स शुरू हुआ था, इतवार की सुबह समनाबाद लाहौर में मेरे फूफीजाद भाई का एक मकान था एंड टाइप, उन्होंने उसमें इजाफा किया, 2 कमरों के बीच में से दीवार निकाल के एक हॉल बना लिया। मैं 65 में लाहौर मुंतकिल हुआ था, मैंने जाके वो देखा, मैंने कहा यहां तो दर्स कुरान होना चाहिए, 50 आदमियों की बैठने की उसमें गुंजाइश थी, बस दर्स शुरू हो गए। फिर समनाबाद के लोगों के तरफ जो आना शुरू हुआ, दालान भरा, बाहर का पार्क भरा, ग्रासी प्लॉट छोटा सा था। फिर दावत आई कि मस्जिद जामे मस्जिद खजरा उसमें आप दर्स लें, वो मेरा दर्स वहां शुरू हुआ। पूरे 10 बरस वो मेरा दर्स वहां जारी रहा और कुछ अरसे बाद ही इब्तदा ही से खुतबा जुमा भी शुरू हो गया था। उस दर्स में जो लोगों की शमूलियत हुई, जिस हिसाब से अंदाजा हुआ कि लाहौर के कोने कोने से लोग आ रहे हैं और समनाबाद जो है उसके लिए जो रास्ते अप्रोच हैं उनमें बड़े बॉटल नेक हैं, बड़ा मुश्किल होता है। उसके 2 रास्ते अप्रोच के हैं लाहौर से, दोनों बहुत ही यहां पे ट्रैफिक ब्लॉक्स। तो फिर वो दर्स मुंतकिल हो गया मस्जिद शुहदा, मरकजी मस्जिद लाहौर की, उस कई साल वहां चला। फिर ये कि वो दर्स खासतौर पर जब जुमे की तातील हो गई तो अब जरा भारी हुआ कि जुमा भी हो उसमें भी खिताब हो और सुबह दर्स भी हो, तो उसे फिर मैंने मुंतकिल किया मस्जिद दारुस्सलाम पाक जना में, पहले दर्स कुरान, थोड़ा सा वक्फा, फिर जुमे का खिताब। यह सिलसिला आखिर तक जारी रहा है आज से 2 साल कबल तक, 40-41 साल अल्लाह के फजल व करम। इनमें वक्फे तो आए हैं, कभी बैरूनी सफर की वजह से 1 महीने का वक्फा आ गया, एक बड़ा वक्फा आ गया था मेरे घुटनों के ऑपरेशन की वजह से 1998 में, कोई 3-1 महीने का।
अमेरिका वगैरह जाता था तो एक एक महीने का वक्फा तो पड़ता ही था, और सबसे रिसेंट ये वक्फा जो है हिंदुस्तान के सफर में एक महीने से कुछ जायद का पड़ा। अब ये आखिरी वक्फा जो है तकरीबन चार महीने का, ये मेरे रीढ़ की हड्डी के ऑपरेशन की वजह से हुआ है। लेकिन इन वक्फों को निकाल दीजिए तो ये पूरे 40 बल्कि 41 बरस बनते हैं। अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह का फजल है। सुना करता था कि मौलाना अहमद अली रहमतुल्लाह अलैह ने लाहौर में 40 बरस तक दरस कुरान दिया, तो अल्लाह के फजल करम से मैं कह सकता हूं कि कम से कम इस मुद्दत के एतबार से मुझे थोड़ी सी निस्बत उनसे हासिल हो गई। और सबसे बड़ी बात यह थी कि मुझे बाद में मालूम हुआ कि मस्जिद खजरा जहां पे कि मेरे इस दर्स का जो है मामला जमा है, उसका संगे बुनियाद मौलाना अहमद रहमतुल्लाह अलैह का रखा हुआ था। तो एक तो हालात होते हैं बाहर के जाहिर मादी, एक बातनी कुछ चीजें हुआ करती हैं, तो यह भी बातनी निस्बत थी कि वो मस्जिद जिसका संगे बुनियाद मौलाना अहमद अली रहमतुल्लाह अलैह ने रखा था उसी में मेरा दर्स कुरान जमा और लोगों का रुजू आम जो है वो पैदा हुआ। बहरहाल पहला तो मेरा हिस्सा इससे मुताल्लिक है कि ये मैंने फैसला क्यों किया है, उसके असबाब व अवामिल क्या है, उसका अल्टरनेट क्या है। दूसरा हिस्सा यह है कि आइंदा का प्रोग्राम क्या है। इसके भी दो हिस्से होंगे। इस दरस कुरान का तसलसल इंशाअल्लाह नहीं टूटेगा, ये जारी रहेगा। किस शक्ल में जारी रहेगा ये मैं ऐलान कर दूंगा। और फिर ये कि मैं भी, जाहिर बात है कि वो जो शेर है, अंदरी रह में तराशो में खराश, ता दमे आखिर दमे फारिग मबाश, जब तक जान में जान है। कुरान की खिदमत तो करनी है, दीन की खिदमत तो करनी है, उसकी सूरतें बदल सकती हैं जैसे दरस कुरान के मकामात बदलते रहे, इसी तरह उस खिदमत की शक्लें सूरतें बदल सकती हैं, लेकिन वो खिदमत तो आखिर सांस तक करनी है। वो मेरे सामने क्या प्रोग्राम है ये भी मैं अर्ज कर दूंगा। ये दूसरा हिस्सा होगा मेरी गुफ्तगू का, जो फी नफ्से ही दो हिस्सों में मुश्तमिल होगा। तीसरा हिस्सा जो है वो इस नशस्त के एतबार से मेरा अलविदाई तोहफा है आपके लिए, और वो ये कि मेरी जो दीनी मिल्ली तारीखी सियासी इमरानी जो सोच है, जो फिक्र है मेरा, जो 50 बरस से जायद अरसे के मुताले और गौर व फिक्र पर मबनी है, जिस मुताले में मेरी आंखें बुनियादी तौर पर कुरान और हदीस है, लेकिन यह कि दुनिया का मुशाहिदा खोल, आंख जमीन देख, फलक देख, फजा देख, दुनिया में क्या हो रहा है, क्या क्या अवामिल हैं, माजी क्या था, हम कहां खड़े हैं, अब कहां जाना है, इस पर मेरी एक सोच है, मेरा फिक्र है। फिर यह कि हमारी उखरवी निजात का दारोमदार किस चीज पर है। तारीख के बहाव को ना मैं रोक सकता हूं ना आप रोक सकते हैं, वो तो डांग बहता रहेगा और उसको फैसला करने वाला सिर्फ अल्लाह है, किसी फर्द बशर के इख्तियार में नहीं है कि वो तारीख के बहाव को मोड़ दे। हां मोहम्मद रसूलुल्लाह ने मोड़ा था सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लेकिन यह है कि हम उस तारीख के बहाव में तिनकों की तरह बहते चले जाएं, या यह कि हमें कुछ करना है। इस एतबार से मैं अपने फिक्र का खुलासा आज आपकी खिदमत में पेश करूंगा। वो मेरा इस सिलसिला इस्तेमाल के एतबार से अलविदाई तोहफा होगा। अब मैं आगाज कर रहा हूं। पहली बात, इस मन में तीन बातें मुझे कहनी है। सबसे पहली बात यह कि जिंदगी की सबसे बड़ी हकीकत मौत है। हम भुलाए रखते हैं, अपने जहन से उसे दूर रखते हैं, लेकिन वाकया यह है कि जिंदगी की सबसे बड़ी हकीकत मौत है। खुदा के मुनकिर पैदा हुए हैं, लेकिन मौत का इंकार करने वाला तो कोई पैदा नहीं हुआ। इसलिए मैंने आयत आपको सुनाई, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर सी नफ्स को मौत का मजा चखना है, हर जानदार को मौत का मजा चखना है। सुम्मा इलैना तुरजऊन, फिर हमारी तरफ लौटा दिए जाओ।
تو زندگی کی سب سے اہم حقیقت موت اور موت کے بعد رجوع اللہ آخرت، یہ سب سے بڑی حقیقتیں ہیں. ایک حقیقت سب مانتے ہیں سب جانتے ہیں، دوسری حقیقت کے اوپر پردہ پڑا ہوا ہے. میں نے اس اعتبار سے نوٹ کیا، یہ الفاظ قرآن میں 3 مرتبہ ہے، کل نفس ذائقۃ الموت، ہر جاندار کو موت کا مزہ چکھنا ہے. انبیاء اس سے مستثنا نہیں رہے، رسول اس سے مستثنا نہیں رہے، اولیاء اللہ مستثنا نہیں رہے. وقتی طور پر استثناء حضرت عیسیٰ کا ہے کہ ابھی وہ زندہ ہیں، لیکن عیسیٰ یاتی علیہ الموت، حضور نے فرمایا عیسیٰ پر بھی موت آئے گی، جب دوبارہ آئیں گے زمین پر اتریں گے، پھر اس کے بعد ان پر موت وارد ہوگی، ان کی نماز جنازہ پڑھی جائے گی، انہیں دفن کیا جائے گا حضور کے پہلو میں، شادی بھی کریں گے، اولاد بھی ہوگی. باقی تو یہ ہے کہ کل نفس ذائقۃ الموت، سب کو موت کا مزہ چکھنا ہے، عیسیٰ بھی بالآخر اس سے مستثنا نہیں رہیں گے. بلکہ قرآن میں ایک جگہ کہا گیا ہے افائم متا فہم الخالدون، کیا ہے نبی اگر آپ کا انتقال ہو گیا تو یہ کیا ہمیشہ رہیں گے؟ کون ہے دنیا میں جو ہمیشہ رہے؟ انتقال تو ہونا، آپ کا بھی ہونا ہے. انکا میتن وانہم لمیتون، یہ تو مختصر ترین الفاظ تھے، اس سے آگے بڑھیے. سورہ انبیاء میں فرمایا کل نفس ذائقۃ الموت وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً وَإِلَيْنَا تُرْجَعُونَ، ہر جاندار کو موت کا مزہ چکھنا ہے، اور اس سے پہلے پہلے ہم تمہیں آزماتے رہیں گے، خیر کے ذریعے بھی، بھلائی دے کر، صحت دے کر، دولت دے کر، اولاد دے کر، شہرت دے کر، اور برائی کے ذریعے سے بھی، تنگ دستی دے کر، بے عزتی دے کر، اہانت دے کر، ذلت دے کر. وَإِلَيْنَا لَتُرْجَعُونَ، اور پھر ہماری طرف لوٹائے جاؤ گے. یہ وہ دوسری حقیقت جو میں نے کہا کہ جس پر پردہ پڑا ہوا ہے، بہت بڑا پردہ ہے. لوگ یہی سمجھتے ہیں کہ یہی دنیا کی زندگی ہے. قرآن کہتا ہے اِنَّ الدَّارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَاةُ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ، یہ تو آخرت والی زندگی ہے جو اصل زندگی ہے، کاش کہ انہیں معلوم ہوتا. اس سے بھی زیادہ تفصیل سے یہ آل عمران میں آئی آیت، کل نفس ذائقۃ الموت وانما توفون اجورکم یوم القیامہ، ہر جاندار کو موت کا مزہ چکھنا ہے، اور پھر تمہیں پورا پورا تمہارا اجر اور بدلہ دے دیا جائے گا قیامت کے دن. فمن زحزح عن النار وادخل الجنۃ فقد فاز، جو کوئی آگ سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا وہ تو کامیاب. اللہم ربنا اجعلنا منہم، اللہم ربنا اجعلنا منہم، اللہم ربنا اجعلنا منہم. وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور، اور دنیا کی زندگی تو سوائے دھوکے کے سامان کے اور کچھ نہیں ہے. دھوکہ کس معنی میں؟ یہ تمہیں اصل زندگی سے غافل کر دیتی ہے. تم کہیں سفر پر جا رہے تھے، تمہارا کہیں گھر تھا، تمہیں واپس آنا تھا، تم راستے ہی میں کسی دلچسپی میں ایسے مگن ہوئے کہ گھر بار سب بھول گئے. یہ تو تمہارا عارضی سا سفر تھا، تم نے اسی کو اپنی منزل بنا لیا، اپنا ٹھکانہ بنا لیا، تو دھوکہ دیا اس نے تمہیں. ویسے دنیا کی زندگی دھوکہ نہیں ہے، بڑی حقیقت ہے، اس لیے کہ حضور نے فرمایا انما الدنیا مزرعۃ الآخرہ، یہ دنیا آخرت کی کھیتی ہے، یہاں بو گے تو وہاں کاٹو گے، یہاں کچھ کمائی کرو گے تو وہاں اس کا بدلہ ملے گا. اس اعتبار سے دنیا بہت بڑی حقیقت ہے، ایک ایک لمحہ بہت بڑی قیمتی شے ہے. لیکن اگر یہ دنیا تمہیں آخرت سے غافل کر دے تو اس سے بڑا دھوکے باز اور کوئی نہیں. یہ اصل دجال ہے. میں نے تقریباً 60 برس کی عمر کو جب میں پہنچا تھا تو موت کا انتظار شروع کر دیا تھا. میرے قریبی احباب کو معلوم ہے، میں کہتا رہا، یہ بھی کہتا رہا کہ بھائی میں اپنے حصے کا کام کر چکا ہوں، جتنی صلاحیت اللہ نے دی تھی، جتنی بھی میرے اندر استعداد تھی، میں اس کو بھرپور طریقے پر استعمال کر چکا ہوں. دمِ واپسی برسرے راہ ہے عزیز و اب اللہ ہی اللہ ہے، یہ میرا معاملہ رہا ہے 60 برس کی عمر سے. اس کے بعد اللہ نے مزید 14 برس دیے ہیں، یہ نافلۃ اللک کے درجے میں کہتا ہوں، اس کا اللہ کا عطیہ خصوصی ہے، نفل ہے،
हमेशा कहता रहा हूं। मसनून जिंदगी तो 61 बरस है हमारे हिसाब से। अल्लामा इकबाल के बारे में सुना है कि रोया करते थे कहीं मेरी उम्र हुजूर की उम्र से ज्यादा ना हो जाए। वो 6 महीने कम ही रही है हुजूर की उम्र से। जो हुजूर की उम्र थी वही हजरत अबू बकर की, वही हजरत उमर की, वही हजरत अली की। हां, हजरत उस्मान 82 बरस के हुए माशाल्लाह। फिर यहां के मुजद्दिदीन में से वही उम्र हजरत शेख अहमद सरहंदी की, वही शाह वलीउल्लाह देहलवी की। हां, शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह 82 बरस के उम्र। लेकिन ये मैं कहा करता था मसनून उम्र तो 61 बरस है। जिसे हम 63 कहते हैं वो असल में हमारे हिसाब से 61 बनता है। वो 63 कमरी है, जो 9 दिन कम है कमरी साल जो है वो शमसी साल से। बहरहाल मैं उस वक्त से मुंतजिर था, लेकिन जो भी वक्त अल्लाह ने दिया है अल्लाह का शुक्र है, वो मुफीद कामों में लगा है। इनमें खास तौर पर मैं समझता हूं कि अल्लाह का मुझ पर सबसे बड़ा एहसान और मुझी पर नहीं, बहुत बड़े पैमाने पर लोगों पर जो एहसान हुआ है वो मेरा 1998 का दौर रहा था, जो मैं कुरान जो कराची में हुआ था। 1998 के मार्च में मेरा बड़ा ऑपरेशन हुआ, दोनों घुटने तब्दील किए गए। लेकिन 98 के आखिर में, हालांकि मैं चल नहीं सकता था, कराची में मस्जिद जो है ऊंची है, दूसरी मंजिल पर है, तो खास रैंप बनाया गया जिसके जरिए मैं व्हील चेयर पर मुझे ले जाया जाता था। मैंने दर्स दिया। इस दर्स की गुज़श्ता चंद सालों से पूरी दुनिया में जो गूंज हुई है अल्लाह के फजल करम से, अल्लाह कोई हिकमत खुदाबंदी इसके साथ वाबस्ता है। इसमें मेरे किसी काम को तो दखल नहीं है, मेरी किसी कोशिश को दखल नहीं है। मैंने तो जो दर्स में देता आ रहा था 1985 से दौरा तर्जुमा कुरान, अलबत्ता ये कह रहे ये बात जरूर है कि मैंने महसूस किया था कि 1998 के उस दर्स में दौरा तर्जुमा कुरान के मुझे खसूसी इंशरा हासिल था। मेरी सारी गुफ्तगू का हासिल क्या है? देखिए, नजरियाती तहरीकों का ताल्लुक अशखास से नहीं होता। ठीक है, कोई उसका दाई होता है, कोई उसका मुअस्सिस हो जाता है, कोई उसका आगाज करने वाला होता है, लेकिन नजरियाती तहरीक अफराद से वाबस्ता नहीं होती। अफराद आते चले जाते हैं अपना अपना हिस्से का काम करके, जिसको जितना मुकद्दर है, जिसकी जितनी अल्लाह ताला की तरफ से तौफीक है, वो अपना काम करेगा, चला जाएगा। ये चमन यूं ही रहेगा और हजारों जानवर अपनी अपनी बोलियां से बोल कर उड़ जाएंगे। मुबारक हैं वो लोग जिन्हें कुरान की बोली बोलना नसीब हो जाए। वन्नी मिनहुम, मुझे गुमान है अल्लाह का फजल है कि मैं उनमें से हूं, मैंने कुरान की बोली बोली है। और कुरान मजीद को जैसा कि वो है एज इट इज, अपने को मजमूमा ख्यालात, अपने कोई जहन से जायदा नजरियात को मैंने उसमें दखल नहीं दिया, जिसे अंग्रेजी में आप ऑब्जेक्टिवली कहते हैं। खालिस मारूजी तौर पर कुरान को पढ़ा है, कुरान को कुरान से समझा है, या फिर सीरत रसूल से समझा है। मैं लफ्ज सुन्नत की बजाय सीरत इस्तेमाल कर रहा हूं। कुरान मुजस्सम हुजूर थे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और हुजूर की सीरत और हयात जो है वो कुरान मजीद की असल तफसीर है। ये हकीकत भी बहुत कम लोगों के लिए है। वो अहादीस का नाम तो लेते हैं, अहादीस भी है, सीरत भी तो अहादीस ही से हमें मिलती है, लेकिन मैं खासतौर पर सुन्नत या हदीस की बजाय सीरत का दर्ज के बारे में। कुरान की दो सोर्सेज हैं, कुरान खुद और सीरत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बहरहाल इंशाअल्लाह और अजीज ये काम बढ़ेगा चलेगा, ये मैं अभी बाद में अर्ज करूंगा। दूसरी बात जो मैंने आयत पढ़ी आपको, वह मन नुअम्मिर हो नुनक्किस फिल खल्क अफला याकिलू, बहुत बड़ी हकीकत जिंदगी की यह भी है। जिसकी हम उम्र ज्यादा कर देते हैं उसकी खल्की सलाहियतों में कमी कर देते हैं। मोटी बात है, बुढ़ापा आएगा, हमेशा की मानी हुई बात है। अगर चाहे जवानी में आदमी बुढ़ापे का तसव्वुर नहीं करता, लेकिन बुढ़ापा आना है, यह भी एक हकीकत है मौत की तरह। गालिब ने कहा था, मुजमहिल हो गए कवाए गालिब, अब अनासिर में एतदाल कहां। एक साहब ने मुझे शेर सुनाया था, इब्राहिम साहब थे टोंक के रहने वाले,
ज़ौफ़े पीरी बढ़ गया, जोश जवानी घट गया। अब असा बनवाइए नखले तमन्ना काट कर, ये तमन्नाएं जो है तूरुल अमल ने काटो, अब गई जवानी, उमंगों वाला दौर गया। और ये जो तमन्नाओं का पौधा है इसमें से लकड़ी लेकर असाए पीरी बनवा लीजिए। अब बुढ़ापे के लिए एक असा दरकार है। बड़ा प्यारा शेर है, ज़ौफ़े पीरी बढ़ गया, जोश जवानी घट गया, अब असा बनवाइए नखले तमन्ना काट कर। अभी दो तीन दिन हुए हैं यहां पर जो खाना ए फरहंग ईरान है उसके डायरेक्टर आए थे, उन्होंने फारसी का एक शेर सुनाया, बड़ा प्यारा शेर है, दर जवानी गुफ्त के शेर शेरस्त अगर चे पीर बुवद। जवानी में मैं ये कहा करता था कि शेर तो शेर ही होता है, चाहे बूढ़ा हो जाए, बूढ़े होने से उसमें क्या फर्क वाकई हो जाए, शेर शेरस्त घर चे पीर बुवद। चूब पीरी रसीदम, जब मैं खुद पीरी और बुढ़ापे को पहुंच गया दीदम, तो मुझे ये बात नजर आई कि पीर पीरस्त घर चे शेर बुवद, बूढ़ा बूढ़ा ही होता है चाहे वो शेर ही क्यों ना हो। तो ये बुढ़ापा जो है ये जिंदगी की दूसरी बड़ी हकीकत है। इसका एक असर तो सबको मालूम है, कवाए गालिब जो मैंने कहा, बुढ़ापे का आम नतीजा जिस्मानी ज़ौफ, सब जानते हैं। लेकिन मुझ पर और कुछ और लोगों पर भी खास तौर पर इसका जो एक असर होता है या मुझ पर हुआ है वो है याददाश्त की कमजोरी। और ये मैं कई साल से महसूस कर रहा हूं, कई साल से महसूस कर रहा हूं। मेरी पुरानी याददाश्त बड़ी मजबूत है, कवि है, उसमें कहीं कोई कमी नहीं। लेकिन रीसेंट पास की चीजें जो है, पिछले पांच छह साल के वाकयात मुझे याद नहीं रहते, अशखास से मिला हूं और देख के पहचान लेता हूं, कई बार मुलाकात हुई है, नाम याद नहीं आता। तारीखें और अशखास के नाम के एतबार से तो खास तौर पर कई साल से मेरी जो मेमोरी है वो इम्पेयर्ड है। और मैं महसूस करता रहा हूं कुछ अरसे से कि ऐन तकरीर के दौरान महसूस होता ब्लैकआउट हो गया, और मुझे सिलसिला कलाम जोड़ने के लिए सोचना पड़ा। बाज़ औक़ात हजार करोड़ मरतबा बोले हुए अल्फाज गायब, अब चाहे कितना ही जोर लगा लूं वो लफ्ज याद नहीं आएगा। हां, थोड़ी देर के बाद खुद बहुत याद आ जाएगा। मेरे इस ऑपरेशन से चंद अब कुछ अरसे पहले तक जो मेरी तकरीरें यहां हुई उनमें बहुत से लोगों ने नोट किया मेरी तकारीर में अब वो रवानी नहीं रही थी, वो जो क्रॉस रेफरेंसेस आया करते थे जिसके बिना पर एक मौलाना अब्दुल करीम पारेख साहब थे नागपुर के, इंडिया के मौलाना अली मियां के वो खुलफा में से, उन्होंने तफसीर भी लिखी है कुरान की, वो एक मरतबा लाहौर आए थे तो उसे भी मुलाकात हुई, मेरा दर्स भी सुना। फिर यहां वो एक दीनी इदारे में गए, वहां मेरे खिलाफ बातें हो रही थी तो उन्होंने कहा भाई उस शख्स की क्या बात करते हो, उसके सामने तो मालूम होता है कि कुरान खुला हुआ है, जहां से चाहे ले ले, फूल खिले हैं गुलशन गुलशन, लेकिन अपना अपना दामन, तुम क्या बात कर रहे हो उसके बारे में। तो अब्दुल करीम पारेख साहब की वो जो तासुर था वो सही था, क्रॉस रेफरेंसेस का आना, अल कुरान युफस्सिरु बाज़ुहु बाज़ा, उसमें बहुत कमी आ गई। बहरहाल इसके अलावा तीसरी चीज होती है बुढ़ापे में रेजिस्टेंस की कमी की वजह से अवारिस, ब्लड प्रेशर का मैं मरीज हूं और कोई 25 बरस से हूं, शुगर का मैं मरीज हूं और कोई 5 बरस से हूं। एक खास बरस जो मुझ पर आया है आज से 4 साल पहले, उसकी एक तारीख है। ये जो अमराज दिमागी के माहरीन हैं ये कहते हैं कि एक मर्ज है बाइपोलर डिप्रेशन, इंसान में कभी तो इंशराह होता है, एक्टिविटी होती है, सोचता है और एक्टिव करने के लिए, गुफ्तगू के लिए, भाग दौड़ के लिए तबीयत में आबादी होती है, कभी वो बुझ सा जाता है, कभी वो हरकत करने को जी नहीं चाहता, पड़ा रहे किसी कोने में सो जाए, तो ये बाइपोलर मामला कहलाता है, ये वेव चलती है।
अच्छा यह है हर इंसान में, जिसे हम आमतौर पर कहते हैं मूड ऑफ है भाई मेरा, मुझसे बातें करो। तो ये मूड का ऑफ हो जाना, ऑन हो जाना, ये आम आदमी में भी होता है। लेकिन जो अल्लाह के किसी फजल व करम से ज्यादा जहीन हो, ज्यादा हसास हो, उनमें फिर ये जो वेव है ये ज्यादा ऊंचाई ज्यादा नीचाई, ज्यादा ऊंचाई ज्यादा नीचाई, और इसको फिर हम कहते हैं मर्ज, बाइपोलर। ये हमारा खानदानी मर्ज है, वालिद साहब का था, को था, बड़े भाई इजहार अहमद साहब को हुआ, मेरी बड़ी हमशीरा को हुआ। आमतौर पर इसकी उम्र होती है, होती थी, तीन तजर्बे मुझे हैं, वालिद साहब को 13 बरस मैंने अटेंड किया है उस बीमारी में, 1952 से 1965 तक, जबकि उनका इंतकाल हुआ। तो ये आमतौर पर शुरू होता है 50 बरस के लगभग। मेरी उम्र जब 50 बरस के लगभग हुई तो मुझे कई मरतबा महसूस हुआ कि मेरी तकरीर के दौरान स्विच ऑफ होता है। एक मरतबा 1970 में मेरी याददाश्त कई घंटों के लिए बिल्कुल जायब हो गई। इसका मैंने तस्करा किया हुआ मेरी किताब है हिसाब कमोबेश, जो कैफियत मुझ पर गुजरी थी, जिस कर्म के आलम में वो चंद घंटे मुझ पर गुजरे थे, मैं उन्हें अल्फाज में बयान नहीं कर सकता। आदमी खराब है, न इब्तदा की खबर है, न इंतहा मालूम, कुछ भी नहीं। मैं जब 50 बरस का हुआ और ये दो एक मरतबा मुझे झटके लगे मस्जिद समनाबाद के अंदर, तो मैंने डॉक्टर रशीद चौधरी साहब से, वो मेरे वालिद साहब के भी मालिज रहे थे, मैंने उनसे कहा कि ये डेंजर जोन में मैं दाखिल हो गया। उनका नहीं नहीं आपको ये नहीं होगा, इसलिए कि आप अल्लाह के किताब की खिदमत कर रहे हैं। तो उनकी ये बात पार्शली ट्रूथ निकली कि 70 बरस की उम्र में मुझ पर ये, 20 बरस अल्लाह ताला ने मुझे इसमें एक बोनस दे दिया। 70 बरस में जहूर हुआ, उसका एक्साइटिंग कास बना है अफगानिस्तान में जो हादसा हुआ तालिबान के साथ, इतना सदमा मुझे था, एकदम बैठ गया, एकदम बैठ गया। ये चीज जो है अभी कंटिन्यू कर रही है बाइपोलर, उसके लिए मैं दवा भी ले रहा हूं। अलबत्ता इस मामले में मेरी एक्साइटमेंट जो है ज्यादा ऊपर चले जाना, ये सिर्फ एक बार हुआ है अल्लाह के फजल करम से, ज्यादा जो है वो कुछ ब्रूडिंग, बस गौर करते रहना, बैठे रहना, लेटे रहना, वो जिसका नक्शा हुजूर के बारे में खींचा गया है, या अय्युहल मुद्दसिर या अय्युहल मुज़म्मिल, ऐ कंबल में लिपटकर लेटने वाले और ऐ लिहाफ में लिपटकर लेटने वाले, कुम फानसिर कुमिल लैला इल्ला कलील, वो एक कैफियत होती है। और सूरतुल इंशराह और सूरतुल दुहा की जो तफसीर मौलाना पानीपति रहमतुल्लाह अलैह, सनाउल्लाह पानीपति रहमतुल्लाह अलैह ने लिखी है, उसमें इसका जिक्र बड़ी तफसील से है कि दो सूरतें इसी से मुताल्लिक हैं। तसव्वुफ की इस्तिलाह में उसे कहते हैं कब्ज और बस्त। कभी कब्ज होता है अंदर से, गोया कि बंदिश लग गई है, क्यों हो गया कुछ पता नहीं, कुछ काम करने को जी नहीं चाह रहा। और कभी बस्त होता है, तबीयत और मिजाज खुला हुआ है, गुफ्तगू करके भी लुत्फ आ रहा है। तो ये कब्ज और बस्त इसी के लिए फिर आया है, अलम नशरह लक सदरक, ये इंशराह बस्त जो है वो इंशराह है। बहरहाल एक मेरा मर्ज जो है वो ये है, इस दौरान में बहुत से दूसरे अमराज ने आकर डेरे डाले। कई महीने तक ऐसी सख्त खांसी रही मुझे कि हर खांसी के बाउट के बाद मुझे थोड़ी देर की बेहोशी हो जाती थी। एक मरतबा इसी तरह के मामले में गुसलखाने में गिरा हूं, सिंकोपी उसे कहते। फिर एक दफा एट्रियल फिब्रिलेशन, दिल ने मुझे आज तक कुछ नहीं कहा बेचारे ने, कुछ नहीं कहा, लेकिन इसी अरसे के दौरान में ये डिप्रेशन जब जरा ज्यादा शदीद थी, एक दफा दिल भी घबराने लगा, और उसे फिब्रिलेशन कहते हैं, बजाय इसके कि यूं यूं हरकत करे शुरू कर देता है, इसे फिब्रिलेशन कहते हैं। जिस तरह मेरी
جو بائی پولر ذہنی اور نفسیاتی اور جذباتی کیفیت کے جینز مجھے وراثت میں مل جاتے ہیں پیدائشی طور پر. ایسے ہی میری کمر کی تکلیف کے بھی بیج جو ہیں وہ 30-35 سال پہلے پڑے تھے. مسجد خضرہ سمن آباد میں میرا درس ہفتے اتوار کی صبح کو ہوتا تھا, 2 گھنٹے 2.5 گھنٹے عام طور پر, کبھی کبھی 3 گھنٹے, پھر شام کو عصر کے بعد, پھر عشاء کے بعد, پھر دوران ہفتہ ہر روز شام کو مغرب کے بعد, اور جمعے کے روز خطاب جمعہ اور اس کے علاوہ درس. اور یہ سب کے سب میں چوکڑی مار کر یا زمین پر بیٹھ کر یا کسی چوکی پر بیٹھ کر درس دیتا تھا, کمر آگے جھکی رہتی تھی. ظاہر بات ہے کہ اس کے کچھ نہ کچھ جو بھی فزیکل اثرات ہیں وہ پیدا ہونے تھے. اس زمانے میں مجھ سے مولانا جعفر شاہ پھلواروی رحمۃ اللہ علیہ اور شیخ سلطان میں جماعت اسلامی کے امیر رہے تھے, دونوں نے ایک بات کہی تھی کہ انگریزی محاورہ تو یہ ہے کہ کینڈل کو دونوں سائڈز پر برن نہ کرو, ڈونٹ برن یور کینڈل بوتھ دی سائڈز, لیکن آپ کا معاملہ تو یہ ہے کہ دونوں سائڈز کے علاوہ درمیان میں سے بھی جلا رہے ہیں. لیکن ظاہر بات ہے کہ ایک شوق, ایک لگن, ایک دھن, ایک کام کی بنیاد ڈالنا آسان بات نہیں ہوتی. میں لگا رہا, ریڑھ کی ہڈی میں درد ہوتا تھا کمر میں, جسے لو بیک پین کہتے ہیں, کچھ دوائیاں کھا لیں, کچھ پین کلرز کھا لیے, لیکن یہ کہ اس سے خاص طور پر جو کمر کا نچلا حصہ ہے اس کے جو مہرے ہیں اور ان کے مابین جو انٹر ورٹیبرل ڈسک ہوتی ہے اور سپیس ہوتی ہے وہ نیرو ہوئی اور ڈسک جو ہے ڈیجنریٹ ہونے شروع ہوئے. تکلیف بڑھتی چلی گئی, کام بھی چلتا گیا. پہلا ایکیوٹ حملہ مجھ پر ہوا ہے 1985 میں. سارے اسباب تو اندر موجود تھے لیکن ایک ایکسائٹنگ کاز فوری سبب یہ بن گیا کہ شکاگو سے لاہور تک کا سفر میں نے کیا اور اس میں 30 گھنٹے مجھے مسلسل بیٹھنا پڑا. شکاگو سے لندن, لندن ہیتھرو ایئرپورٹ پر 6-7 گھنٹے انتظار, پھر وہاں سے اسلام آباد, اسلام آباد میں انتظار, لاہور کی فلائٹ. اس سے یہ ہے کہ اس قدر شدید تکلیف ہوئی کہ رکوع میں جانا مشکل, رکوع سے اٹھنا اس سے بھی زیادہ مشکل, جھکنا جو ہے چلنا بہت مشکل. بہرحال ادویات وغیرہ کھائیں اور اس کے ذریعے سے اس میں میں کارٹیسون کا استعمال بھی کرتا رہا اور کام چلتا رہا. اچانک میں گیا کراچی کے دورے پر تو وہاں جو شکل پھر پیدا ہوئی تھی 1985 میں, 4-5 دن جس حالت میں گزرے ہیں میں اس کا اب بھی تصور کرتا ہوں تو کانپ جاتا ہوں. شدید تکلیف, کسی کل چین نہیں. اس کا معاملہ خاص طور پر دوہرا اس لیے ہو گیا تھا, میں وہاں مہمان تھا سید سراج الحق صاحب کا, محترم کا. اب ظاہر بات ہے میری وجہ سے انہیں جسمانی تکلیف بھی ہو رہی تھی, جس بھی مشقت ہو رہی تھی, کوفت ہو رہی تھی. بہرحال وہاں سے مجھے لاہور پھر لایا گیا ہے ایک سٹریچر پر, پی آئی اے کی 3 سیٹوں کے اوپر سٹریچر لگا, اس پر میں آیا. یہاں آ کر کچھ انویسٹیگیشن کی, کچھ کارٹیسون انجیکشن لگے, تو اس طریقے سے وہ بات کچھ دب گئی. مشورہ کیا ڈاکٹر بشیر صاحب نیورو سرجن ہوتے تھے, انہوں نے کہا آپریشن آپ نہ کرائیں, اگرچہ معاملہ تو خراب ہے اور یہ 3 مہروں کے درمیان جو ہے معاملہ وہ کافی تشویشناک ہے, آپریشن نہ کرائیں, اب ادویات وغیرہ سے کچھ ایکسرسائز سے کام چلائیں. اس وقت تک ابھی ایم آر آئی ایجاد نہیں ہوا تھا, سی ٹی سکین ہوتا تھا, وہ کروایا تو معلوم ہوا کہ لمبر 4 اور 5 اور S1 یہ 3 مہرے جو ہیں ان کے درمیان کی ڈسک جو ہیں وہ تقریباً ڈیجنریٹ ہو چکی ہیں. بہرحال اس کے بعد بھی اللہ کا فضل ہوا, کام چلتا رہا. 1991 سے مجھے گھٹنوں کی درد کی تکلیف شروع ہوئی تو میں نے پین کلر زیادہ سٹرونگ کھانے شروع کیے, اس سے یہ درد بھی دب گیا. معلوم ہوا ہے ہی نہیں کمر میں کچھ ہے ہی نہیں. لیکن آج سے کوئی 3-4 سال پہلے, میں نے جب آپریشن تو کرایا تھا تقریباً 7 سال پہلے 1998 میں, تو اس کے بعد سے میں نے وہ پین کلرز ختم کر دیے, اس لیے کہ گردے پر اور میدے پر ان کا برا اثر ہو رہا تھا. لیکن یہ کہ اس کے بعد آج سے 3-4 سال پہلے مجھے تکلیف بڑھنی شروع ہوئی. کھڑے ہونا مشکل ہو گیا, چلنا مشکل ہو گیا, کھڑے ہو کے تقریر کرنا موقوف ہو گیا. عام طور پر چلنا ہوتا تھا تو وہیل چیئر کے اوپر, یہ بات آگے تک بڑھی رہی. 2005 کے آغاز میں تکلیف جو ہے یہ زیادہ بڑھی, تو پھر ایم آر آئی کرایا گیا. اس سے معلوم ہوا کہ اب 3 نہیں 4 مہرے انوالوڈ ہیں, L3, L4, L5, S1, اور صورتحال بہت تشویشناک ہے, آپریشن جو ہے وہ لازمی ہے. لیکن کچھ خوف تھا آپریشن کا, کچھ لوگ بھی ڈراتے تھے,
ٹال بٹول سے میں کام لیتا رہا, وہی دوائیاں وغیرہ, پھر کچھ جدید قسم کے ٹونے ٹوٹکے بھی ٹرائی کیے, کچھ ہومیوپیتھی بھی ٹرائی کی, لیکن یہ کہ درد بڑھتا چلا گیا, مرض بڑھتا گیا جو جو دوا کی. اچانک یہ آج سے 4 مہینے پہلے حادثہ ہو گیا, بہت شدید درد کی کیفیت تھی اور 3-4 روز سے میرا مسجد میں آنا بھی موقوف تھا اور میں وضو بھی نہیں کر سکتا تھا بلکہ تیمم ہی سے نماز بستر پر پڑھ رہا تھا. لیکن ہوائی جو ضروریہ کے لیے گیا میں باتھ روم, وہاں میں کھڑا ہی تھا ابھی کہ میرا بایاں گھٹنا ایک دم بیٹھ گیا, بینڈ ہو گیا اور میں گر گیا پیچھے. اس کا مطلب کیا ہوا کہ یا تو کوئی جو ہے وہ پیرالیسس ہو گیا ہے یا کوئی اور اس قسم کا حادثہ ہو گیا ہے. تو اب یہ ایمرجنسی کی پوزیشن بن گئی اور جو آپریشن ہے وہ فوری طور پر لازمی ہو گیا. یہ آپریشن ہے میرا جو 19 نومبر کو سرجی میڈ ہاسپٹل میں ہوا اور ڈاکٹر عامر عزیز صاحب نے کیا. ان کا تھوڑا سا تعارف یہ ہے کہ یہ میرے بیٹے ڈاکٹر عارف رشید کے کلاس فیلو ہیں, اس اعتبار سے میرا ادب اور احترام ایسے ہی کرتے ہیں جیسے اپنے والد کا. پھر یہ کہ وہ بہت ہی نیک اور دیندار آدمی ہے, بہت اچھی داڑھی ان کے چہرے پر ہے, وہ چہرہ مزین ہے. اس کے علاوہ یہ کہ وہ 1 ایئر کورس ہمارے ہاں سے خوراک اکیڈمی سے کر چکے ہیں. افغان جہاد وغیرہ میں ان کا بڑا ایکٹیو رول رہا, 3-4 مہینے ایف بی آئی کے انڈر انٹروگیشن رہے ہیں, یہ سب کو معلوم ہے. بہرحال انہوں نے آپریشن کیا 19 تاریخ کو نومبر کی اور الحمدللہ کہ یہ آپریشن ہر اعتبار سے کامیاب رہا. میں یہاں علی رؤوس الاشہاد شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں ڈاکٹر عامر عزیز کا. انہوں نے کوئی اپنی آپریشن فیس تو درکنار, ہاسپٹل کے سارے چارجز بھی اپنی جیب سے ادا کیے, ایک پیسہ مجھے خرچ نہیں کرنے دیا میرے کہنے کے باوجود, اصرار کے باوجود, بلکہ میرے وہ ریڑھ کی ہڈی کے منکوں کے دونوں طرف جو پلیٹیں ڈالی گئی ہیں میٹلک, ظاہر بات ہے کہ وہ بہت قیمتی ہوں گی, وہ کوئی عام لوہا تو نہیں ہوتا, اس کے پیسے بھی اپنی جیب سے ادا کیے. زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ جو کوئی ایڈیشنل دوائیوں کی ضرورت ہوتی تھی وہ ہم بازار سے منگاتے تھے, ہمارا خرچ اس پر ہوا ہے, ورنہ ایک پیسہ انہوں نے خرچ نہیں ہونے دیا. آپریشن سے میں بہت جلد جو ہے نکل کے آ گیا. آپریشن کے فوراً بعد مجھے پتہ ہی نہیں چلا کہ درد نام کی بھی کوئی شے ہوتی ہے, وہ اتنی انہوں نے پین کلرز وغیرہ دیے ہوئے تھے. بہرحال یہ کہ اس کے بعد جب میں گھر پہ منتقل ہوا ہوں, اور وہ بھی ظاہر بات ہے اسٹریچر پر آیا تھا, تو یہاں آ کر پھر کچھ نہ کچھ درد تھوڑا بہت جو ہے وہ شروع ہوا, پین کلرز کم ہوئے, اور یہ خاص طور پر فزیو تھراپی ایکسرسائز جو ہے وہ تجویز کی گئی تھی کہ اور کوئی علاج نہیں ہے. یہ فیصلہ تو ہو گیا تھا کہ یہ اس معنی میں پیرالیسس نہیں ہے, فالج نہیں ہے, نہ تو یہ ہے کہ کوئی دماغ کی شریان پھٹنے کی وجہ سے ہوا ہے جسے سٹروک کہتے ہیں, اور نہ ہی کوئی نرو کٹی ہے. البتہ کوئی نرو کچلی گئی ہے, لیکن اب اس کچلے جانے کی کیفیت سے دوبارہ اس کو اپنے نارمل فنکشن کو ریزیوم کرنے میں وقت لگے گا, اور اس کے لیے جو ہے فزیکل ایکسرسائز, پٹھوں کی مضبوطی جو ہے یہ بہت ضروری ہے. چنانچہ وہ ہوتا رہا, پہلے بہت ریگولرلی آتے رہے, وہ بھی ڈاکٹر عامر عزیز صاحب کے اسسٹنٹس تھے جو آتے رہے اور بغیر کسی فیس کے وہ آئے ہیں, اور پہلے متواتر آتے تھے پھر وقفے وقفے سے آتے رہے, اور انہوں نے بھی اپنی کوئی فیس نہیں لی. بہرحال اب صورتحال یہ ہے کہ میں رفتہ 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 اس کامل معذوری کی کیفیت سے نکل کر نیم معذوری کی کیفیت میں آ گیا ہوں. واکر کی مدد سے چل بھی رہا ہوں, اور اب میں نے مسجد کے لیے بھی وہ جو میرے لیے سیڑھیاں کبھی بنی تھیں جبکہ میرے گھٹنوں میں شدید درد تھا, چھوٹے چھوٹے سٹیپس ہیں ان کے, اس میں ایک طرف ریلنگ تھی دوسری طرف بھی ریلنگ لگوا کر اب میں آسانی سے الحمدللہ کی مسجد میں جا رہا ہوں, 5 وقت کی نماز پڑھ رہا ہوں. اور جیسا کہ میں نے شروع میں کہا ہے, یہاں آنا مجھے بہت ہی پہاڑ معلوم ہوتا تھا, ہمالیہ پہاڑ قرآن آڈیٹوریم میں چڑھنا, لیکن یہ کہ اللہ نے آسانیاں کر دی ہیں. بہرحال اس سلسلے میں جو بھی کچھ ڈاکٹر عامر عزیز صاحب نے میرے ساتھ کیا ہے اور ان کے ساتھیوں نے, ان کی ٹیم نے, میں ان سب کا شکر گزار ہوں, اور میں اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ انہیں اللہ تعالیٰ اجر جزیل عطا فرمائے. آپ سب بھی ان کے حق میں دعا کریں. اب مجھے جو یہ آپریشن سے کچھ میں نکلا ہوں, چلنے لگا ہوں, سیڑھی بھی کچھ چڑھی ہے میں نے, تو مجھے بڑا انشراح سا تھا, اسی لیے اب پروگرام بھی ہاتھ کر رکھا ہوا تھا. لیکن عجیب ہوا ہے, کل صبح جو ہے اچانک مجھے محسوس ہوا کہ میرا یہ بایاں کندھا جو ہے شانہ یہ فریز ہو گیا, ہل نہیں سکتا. آج کی جو رات ہے وہ میں نے شدید کرب میں گزاری ہے.
घबरा रहा था कि कल सुबह के लिए दावत दी है लोगों को कि वो आए, उनसे बात होगी। खैर, अल्लाह का शुक्र है कि फजर के बाद मैंने को 3 गोलियां खाई, तो उससे यह है कि वो थ्रॉबिंग पेन जो हो रहा था वो अल्लाह का फजल है कि कम हो गया है, लेकिन यह कि उसकी मूवमेंट जो है लिमिटेड है। बहरहाल, यह है बुढ़ापा। मैंने इस बुढ़ापे की कुछ तफासील और जिस तरीके से वो मुझ पर वारिद हुआ है और उसके साथ जो फिर इजाफी आवारिस आए हैं वो मैंने आपके सामने रखी। तीसरी आयत मैंने पढ़ी थी, बहुत अहम आयत है, वह मिनकुम मन युतवफ्फा व मिनकुम मन युरद्दु इला अर्ज़लिल उमर लिकैला यअलम मिन बादे इल्मिन शैया। ये सूरह हज की आयत है, तवील आयत है, मैंने उसका दरमियानी टुकड़ा लिया है कि तुम पहले नुतफा होते हो, फिर वो अलका बनता है, फिर मुजगा बनता है, फिर उसमें जिस्म के आज़ा जाहिर होते हैं, फिर तुम बच्चा एक बच्चे से मासूम से मां के पेट से बरामद होते हो, फिर तुम जवानी को पहुंचते हो, फिर तुम में से कुछ ऐसे भी हैं कि जिन्हें अल्लाह ताला कब्ज कर लेता है जवानी में, जवानी से ऊपर जरा अधेड़ उम्र में, या आगाज ही है अभी बुढ़ापे का और अल्लाह ने ले लिया, और तुम में से कुछ ऐसे भी हैं जो अर्ज़ल उम्र को लौटा दिए जाते हैं। रजील से ये अर्ज़ल है, रजील ये तो हर शख्स जानता, बहुत ही बुरी जिंदगी, बहुत बुरी जिंदगी। वो जिंदगी क्या होती है, लिकैला यअलम मिन बादे इल्मिन शैया, बड़े से बड़े आलिम जो है उसके बाद सब गया, इल्म गया, खत्म हुआ, सब भूल गए, सब गया, जिसका मैंने इब्तदाई आपके सामने जिक्र कर दिया कि मेरी याददाश्त पर असर पड़ा। ये अर्ज़ल उम्र वो है कि जिसमें इंसान दूसरों का मोहताज हो जाता और वो अपने अज़्ज़ा व अक़ारिब पर बोझ बन जाता, अपनी तमाम जरूरियात के लिए वो उनका मोहताज, यहां तक के जो हवाई जो जरूरियां हैं उनके लिए भी दूसरों का मोहताज। ये अर्ज़ल उम्र है जिससे हुजूर पनाह मांगते थे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह का शुक्र है मैं अभी उस अर्ज़ल उम्र को नहीं पहुंचा हूं और मैं पनाह मांगता हूं अल्लाह की हुजूर के सुन्नत पर अमल करते हुए कि उस अर्ज़ल उम्र के आने से पहले पहले अल्लाह ताला मुझे उठा ले, मैं बोझ ना बनूं दूसरों पर। अगरचे मैंने उस अर्ज़ल उम्र का मजा 2 मरतबा चख लिया। 98 में जब मेरे घुटने का ऑपरेशन हुआ तो चंद दिन मेरे इसी हालत में गुजरे थे, खुद ना हिल सकते हैं, ना चुन सकते हैं, ना कुछ कर सकते हैं, ना पेशाब, ना पखाना, कुछ भी नहीं, सब दूसरों के हवाले। और अब फिर मैंने, वो तो फिर भी चंद दिन थे, 5-6-7 दिन होंगे, और इस मरतबा तो यह है कि ये महीनों पर बात गई है। तो ये अर्ज़ल उम्र का एक तमाशा मुझे दिखा दिया है। वैसे अर्ज़ल उम्र आजकल आप सुनते रहते होंगे, अल्जाइमर डिजीज एक है, सब याददाश्त खत्म। सदर रीगन जो बड़ा एक्टर होता था, फिर सदर हुआ अमेरिका का, फिर उसका जो हशर हुआ है अगर आपको मालूम है, पहचानना छोड़ दिया था किसी को, बहुत अरसे तक सिर्फ बीवी को पहचानते रहे, उसके बाद वो वक्त भी आया कि बीवी को भी नहीं पहचानना। इसे कहा जाता है आज की इस्तिलाह में ह्यूमन वेजिटेबल, बस ये है कि नलकी लगी हुई है, खाना दे रहे हैं उसमें से, और रेस्पिरेटर लगा हुआ है, उससे सांस की कैफियत हो रही है, दिल के लिए भी कोई लगा हुआ है, तो जिंदा तो है, अभी शेरॉन पड़ा हुआ है, न जिंदों में न मुर्दों में, मुर्दों से करीब तर है, जिंदों से बहुत दूर है, पड़ा हुआ है। लेकिन बहरहाल ये तो उस पिछले जमाने में बातें नहीं होती थी, लेकिन अर्ज़ल उम्र जो है निकम्मी उम्र, बुरी उम्र। मैं अल्लाह ताला से दुआ करता हूं कि मुझे उससे बचाए और उससे पहले उठा ले। आप भी मेरी इस दुआ पर आमीन करें। अब मेरी गुफ्तगू का दूसरा हिस्सा है, प्रोग्राम क्या है, मैंने अर्ज किया था उसके 2 हिस्से हैं, इस दर्स का प्रोग्राम क्या है और मेरा जाती प्रोग्राम क्या है। यह दर्स अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह जारी रहेगा। मैंने अर्ज किया था कि नजरियाती तहरीकों का दारोमदार अशखास पर नहीं हुआ करता। हमारी तंजीम के एक रफीका ने मुझ पर बड़ा इत्माम हुज्जत किया, मुझे खामोश कर दिया
कि डॉक्टर साहब तो कहते रहे हैं कि कुरान के अजाइब कभी खत्म नहीं होंगे, आप खोदते रहेंगे नए नए मोती निकलते रहेंगे, नए नए हीरे निकलते रहेंगे, ये कान कभी खत्म नहीं होगी, तो आप कैसे खत्म कर रहे हैं। मैं उस वक्त तो लाजवाब हो गया था, बाद में मेरी समझ में बात आ गई, भाई कान जो है पूरी कोई एक आदमी तो नहीं खोदता, एक नस्ल खोदती है उसके बाद अगली नस्ल खोदती है, अगर कान वाकई बड़ी है नस्लन वादा नस्लन उसमें से निकालें। कुरान की बात यह है कि ला तलकजी अजाइब, उसके अजाइब कभी खत्म नहीं होंगे, लेकिन यह एक लिमिटेशन होती है, एक जनरेशन की एक लिमिटेशन है, तकदीर जिसे कहते हैं, एक नस्ल की तकदीर है, एक फर्द की तकदीर है, इवेल्युएशन, हर फर्द जो है ये नहीं करेगा कि वह आखिरी हंता को पहुंच जाए, ये तो अभी जमाना और खुलेगा, हमारे फिजिकल उलूम और आगे बढ़ेंगे, सदूरी ही मायात ना फिलाफा के वफी अनफुसी मफला हत्ता या तबैन लहुम अन्नहुल हक, हम इन्हें अपनी कायदात में आफाक में उनकी अपनी जानों में अपनी निशानियां दिखाते चले जाएंगे, यहां तक कि यह बात उन पर बिल्कुल वाजे हो जाएगी कि यह कुरान हक है, और यह होता चला जाएगा, दिस प्रोसेस इज गोइंग ऑन। इसमें जिस हद तक मेरी सलाहियत थी और मेरी जो भी गुंजाइश थी वो मैं अल्लाह के फल से कर चुका, अब ये अगली नस्ल को शिफ्ट हो रहा है, और ये भी मैं समझता हूं कि मेरा अल्लाह ताला का मुझ पर बहुत बड़ा फजल है कि मेरे दोनों काम जो हैं मेरी जिंदगी में मेरी आंखों के सामने मेरी अगली नस्ल से भाग रही है। मेरी अगली नस्ल जो है वो दो हिस्सों पर मुश्तमिल है, एक मेरे मानवी औलाद है, अब अल्लाह के फजल करम से मैं 100 कहा करता था, अब मैं समझता हूं सैकड़ों ऐसे लोग मौजूद हैं, नौजवान, उनमें डॉक्टर्स भी हैं, उनमें डेंटल सर्जन्स भी हैं, उनमें इंजीनियर्स हैं, उनमें फिलोसफर्स हैं, उन्होंने कुरान की इस दावत को मुझसे खूब समझा है अल्लाह के फजल करम से, और लगे हुए दिन रात इसकी तरफ से, तो मुझे बहुत इत्मीनान, बहुत इत्मीनान, बल्कि यह कि मैं महसूस करता हूं कि कराची इस सिलसिले में लाहौर पर बाजी ले गया, लाहौर में जितने भी लोग ज्यादा करीब आए वो फिर तंजीम इस्लामी के अंदर खप गए, वहां पर यह है कि चूंकि तंजीम इस्लामी का मरकज तो वहां नहीं है लाहौर में, तो वहां जो लोग आए हैं वो दरस कुरान तदरीस कुरान बयानुल कुरान इसमें लगे हैं, और वहां कई अकेडमीज बन चुकी हैं, यहां तो एक है, वहां भी पहले एक बहुत बड़ी बनी थी, अब छोटी छोटी कई अकेडमीज कराची की कई आबादियों में बन चुकी हैं। तो एक तो मेरी ये मानवी औलाद है, एक मेरी सुलभी औलाद है, अल्लाह ने 4 बेटे अता किए, और मैं आपको रास की बात बताता हूं, पहले भी कभी बताया था, मेरी एक दुआ मुसलसल रही है रमजान में खासतौर पर, हज और उम्रे के दौरान खासतौर पर, मैंने जो ये शौत होते हैं तवाफ के और जो सही के, उनमें दुआएं मुकरर कर रखी थी, पहले चक्कर में हम्द अल्लाह की, हम्द सना शुक्र सिर्फ, दूसरे में दरूद और सलाम हुजूर पर, तीसरे में वालिदैन के लिए दुआ, चौथे में औलाद के लिए दुआ, फिर बकिया में अपने लिए, उसमें तावुज भी, एक पूरा चक्कर तावुज सिर्फ पनाह तलब करने के लिए, और एक मेरी ये कि फिर सवाल भी, क्या मांगना है अल्लाह से। तो ये जो बच्चों के लिए मैं दुआ करता था उनमें खास तौर पर एक दुआ थी, आज मैं उसके अल्फाज भी बता देता हूं, اللهم رب اجعل ابنائي كلهم كابناء احمد السرهندي وولي الله الدهلوي رحمهم الله على حسب نسبتي اليهما، اللہ میرے بیٹوں کو تو حضرت مجدد الفسانی شیخ احمد سرہندی کے بیٹے اور شاہ ولی اللہ دہلوی کے بیٹوں کے مانند بنا دے، उसी निस्बत से जो निस्बत मुझे उनके साथ है, ये समझ लीजिए। अगर मुझे हजरत मुजद्दिद से
एक करोड़ में एक की नस्बत है, नस्बत तो है ना, हम किसकी तरफ नस्बत करेंगे? हमारी पहली नस्बत हुजूर की तरफ है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फिर ये मुजद्दीन उम्मत सहाबा इकराम के साथ नस्बतें हैं। तो अगर मुझे कोई नस्बत एक अरब में एक, एक करोड़ में एक नस्बत कोई है, वही नस्बत उनके बेटों से मेरे बेटों की कर दे, ये दुआ है मेरी, रही है। और मैं इत्तेफाक की बात है कि शेख अहमद सरहंदी के भी चार ही बेटे थे, शाह वलीउल्लाह के भी चार ही बेटे मशहूर हुए। बहरहाल ये मेरी सुलभी औलाद है और वो मैं देख रहा हूं मेरी दुआ जो है अल्लाह ने कबूल की है, लगे हुए इसी काम के अंदर चारों। थोड़ी सी कमी मैं अपने सबसे छोटे बेटे में देख रहा हूं, अगरचे वो इस तहरीक के लिए बहुत मुफीद काम कर रहे हैं, बहुत काम कर रहे हैं, भाग दौड़ कर रहे हैं, सलाहियत उन्हें दी है शोबा सामो बसर, लेकिन यह कि बयान, ये बयान जो है खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमा, इसकी तरफ उनकी तवज्जो अभी माइल नहीं हुई, अल्लाह कर दे। बहरहाल मेरा ये दर्स आइंदा जो है अजीजम डॉक्टर आरिफ रशीद जारी रखेंगे, जैसे तंजीम में जिम्मेदारी मुंतकिल हो गई अजीजम हाफिज आकिफ सईद पर, इस दर्स कुरान में मेरे जानशीन की हैसियत डॉक्टर आरिफ रशीद साहब को हासिल है। मुझे वो शेर याद आ रहा था कि बाप का इल्म न बेटे को अगर असबर हो, फिर पिसर लायक मीरास पिदर क्यों कर हो। मेरी मीरास क्या है? मेरी मीरास सिर्फ इल्म और फिक्र है और कुछ नहीं। मेरी कोई जायदाद नहीं जो मेरी औलाद में तकसीम होने वाली हो, मेरा कोई बैंक बैलेंस नहीं कि जिसकी तकसीम का सवाल पैदा हो, मेरी कोई मीरास नहीं है। मैं बात बहुत से लोगों को शायद महसूस हो कि कुछ में ताली है या कुछ तफाखुर का जज्बा आ गया है, लेकिन कुरान मजीद का एक हुक्म है वम्मा बे नेमत रब का फहदिस, जो नेमतें भी तुम्हारे रब पर की तरफ से तुम पर हुई हैं उन्हें बयान करो। मुझे एक नस्बत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से यह हासिल है, फिर वही कहूंगा एक अरब में एक की नस्बत सही, लेकिन है हम किसकी तरफ नस्बत दें अपने आप को? माज़ अल्लाह किसी और की तरफ नस्बत क्यों दें? लेकिन एक खसूसी नस्बत क्या है, 40 बरस की उम्र के बाद हुजूर ने जिंदगी का एक लम्हा भी माश पर सर्फ नहीं किया। अल्हम्दुलिल्लाह कि यही मामला मेरा रहा है। इस जिमन में जब मैंने आखिरी फैसला किया था अपने मेडिकल प्रैक्टिस को तज देने का, तो जिस कर्म में से मैं गुजरा था, जिस सोच विचार जो तफक्कुरात से, न कोई जायदाद न कोई कुछ नहीं, नथिंग टू फॉल बैक अपॉन, अंधे कुएं में छलांग मार रहे हो, लेकिन अल्लाह ने तौफीक दी, मेरा एक लम्हा भी 40 बरस की उम्र के बाद, जिसको 35 बरस गुजर चुके हैं, माश के लिए सर्फ नहीं हुआ। बहरहाल अल्लाह ने कभी फाका नहीं दिया है। मैं यत्तकिल्लाह यरज़ुकु मिन हैसु ला यहतसिब यजअल लहु मखरजन व यरज़ुकु मिन हैसु ला यहतसिब, भरोसा कर देना एक मरतबा, बड़ा कड़ा काम है, मुश्किल है, सारा इम्तिहान इसी में, अंधे कुएं में छलांग मारो, अंधा तवक्कुल करो, उसके जिम्मे है रिस्क देना, उसके जिम्मे, हमें गुमान भी नहीं होगा कहां से होगा, जरूरतें पूरी हुई है अल्लाह का शुक्र है। बहरहाल मेरी इरास जो मैंने अर्ज किया है वो इल्म और फिक्र है सिर्फ सिर्फ, और मैंने अपनी पूरी जिंदगी का, ये जो जिंदगी है जब से के तहरीकी काम मैंने शुरू किया, उसका हिसाब व किताब जो है मैंने कहां से खाया, कहां से अल्लाह ने रास्ता बनाया, क्या हालात थे जब मैंने ये अंधे कुएं में छलांग मारी, ये मैंने लिख दिया, हिसाब कमोबेश मेरी किताब मौजूद है, सारी तफसीर उसके अंदर मैंने लिख दी, ताकि ये वाज़ह हो जाए
جیسا کہ انبیاء کرام کا قول بار بار آتا ہے، وما اسالکم علیہ من اجر، میں جو یہ کام کر رہا ہوں اس پر کوئی اجرت مجھے نہیں چاہیے، کوئی تنخواہ نہیں چاہیے، کچھ نہیں چاہیے، ان اجری الا علی رب العالمین، تو یہ نسبت بھی مجھے اللہ نے عطا فرمائی ہے، کوئی تنخواہ نہیں رہی، ہاں کچھ سہولتیں حاصل ہوئی ہیں، بہرحال وہ اللہ تعالیٰ کرتا ہے۔ تو میری میراث جو ہے وہ یہی علم اور فکر ہے، اور اسی کے لیے علامہ اقبال کے اشعار سنا رہا ہوں، یہی کچھ ہے ساقی بتائے فقیر، اسی سے فقیری میں ہوں میں امیر، میرے قافلے میں لٹا دے اسے، لٹا دے ٹھکانے لگا دے اسے، میں اپنی اولاد سے، سلبی اولاد سے خاص طور پر، مانوی اولاد سے بھی توقع کرتا ہوں کہ یہ جو متاع فقیر انہیں منتقل ہوئی ہے، اب وہ اسے قافلہ انسانی کے اندر تقسیم کریں، پہنچائیں، لٹائیں، بانٹیں۔ عزیزم، عارف رشید مجھ سے چند باتوں میں مشابہ بھی ہیں، میں نے بھی ڈاکٹری پڑھی تھی اور کچھ عرصے ڈاکٹری کی بھی پھر چھوڑ دی اس دین کے کام کے لیے، انہوں نے بھی ڈاکٹری پڑھی تھی، حالانکہ یہ اس وقت پڑھ رہے تھے جبکہ میرا کام پوری طرح سے شد و مد کے ساتھ، میری دعوت، میرا پیغام ان کے سامنے آ چکا تھا، تو انہوں نے مجھ سے کہا کہ ابھی ہم کیا کریں گے پڑھ کر، یہ آپ نے ڈاکٹری چھوڑ دی تو میں کیا کروں گا پڑھ کر، ہمیں تو یہی کام کرنا ہے۔ میں نے کہا نہیں بیٹے، یہ نہ کر سکتا، پاس کر لو، ورنہ لوگ کہیں گے کہ ناکام ہو گئے تھے، بھاگ گئے تھے، یا یہ کہ اگر یہ ایم بی بی ایس کا دم چھلا نہیں لگا ہوا ہوگا تو لوگ سمجھیں گے کہ یہ ذرا حقیقت روزگار کے مارے ہوئے ادھر آ گئے ہیں، معلوم ہو کہ ایم بی بی ایس راستہ کھلا تھا معاش کا ان کا، اس کو چھوڑ کر ہی آئے، تو یہ بہتر ہے۔ پھر میں نے ایک بات اور بھی کہی، خدا نہ خواستہ، خدا نہ خواستہ کوئی شیطانی حربہ تم پر کامیاب ہو جائے، رجعت قہقری ہو جائے، واپس جانا چاہو، تو پھر افسوس کرو گے، افسوس بنے ہوئے کہ میں نے نہیں پڑھا، میں مکمل کر لیتا۔ بہرحال انہوں نے بھی ڈاکٹری پڑھی اور چھوڑی، پھر ان کی آواز مجھ سے بہت مشابہ ہے، ان کا انداز بیان بھی مجھ سے بہت مشابہ ہے، تو میرے بیٹوں میں اس درس قرآن کے اعتبار سے میری جانشینی کے سب سے اہل وہی ہیں۔ اس درس کے بارے میں میرا ایک خیال یہاں آنے تک تھا، اب بدلا ہے، اسی وقت خیال یہ تھا کہ جہاں میرا درس ختم ہوا ہے سورہ مائدہ کے مقام پر، وہیں سے آگے یہ پک اپ کر لیں۔ اب میری رائے یہ ہے کہ میں وقتاً فوقتاً اس دوران میں خود بھی طبیعت کی آمادگی ہو اور انشراح ہو تو یہاں آ کر، کبھی مہینے میں ایک بار، دو مہینے میں ایک بار، تو سورہ مائدہ کی تکمیل تو میں خود کروں۔ اس طریقے سے قرآن مجید کی سورتوں کا پہلا گروپ جو ہے وہ میرے ہی درس کی شکل میں ریکارڈ ہو جائے گا، البتہ دوسرا گروپ سورہ آرام سے شروع ہوتا ہے، وہاں سے وہ اپنا درس شروع کر لیں، تو انشاءاللہ ایسا ہی ہوگا۔ البتہ بہت سے حضرات کو یہ خیال ہے کہ آپ کا پورا درس قرآن ریکارڈ ہو جاتا، تو ان کو میں یہ بتا رہا ہوں، میرا پورا درس قرآن ریکارڈڈ موجود ہے، یہ تو فار دی سیکنڈ ٹائم شروع ہوا تھا، فرق صرف یہ ہے کہ وہ اس دور کے کیمراز کے ذریعے سے ریکارڈ ہوا تھا، ویڈیو بنے تھے جو سیٹلائٹ پر نہیں جا سکتے، جو ٹی وی کے ذریعے سے جنہیں ٹیلی کاسٹ نہیں کیا جا سکتا، دیکھا تو جا سکتا، ویڈیو موجود ہے، آڈیو موجود ہے، تو گویا کہ میری تقریری تفسیر موجود ہے، مکمل موجود ہے، جس کو دلچسپی ہے اس کا مطالعہ کرے، اسے سنے۔ میں تحریری مفسر نہیں ہوں، تقریر کے اندر میں نے جو بھی کیا ہے کیا، اور اب اللہ کے فضل سے سورہ حدید کی جو میری وضاحت ہے وہ ایک کتابی شکل میں آ گئی۔ بہرحال وہ تو موجود ہے، اس کی طرف جو بھی رجوع کرنا چاہیں، وہ راستہ بند نہیں ہے۔ بہرحال اب ایک تو میں امید کرتا ہوں، دعا کرتا ہوں،
कि ये जो जानशीनी का मनसब हासिल हो रहा है अजीजम डॉक्टर आरिफ रशीद को, वो उसका हक अदा कर सके, और आपको मेरा फिक्र मिलेगा उनके दर्स में। ये बचपन से मेरे साथ हैं, ये 10 साल के थे जब मैंने यहां काम शुरू किया 1965 में, और हर मेरे दर्स में मेरे साथ शरीक होते थे, हर इतवार में शरीक होते थे, हर जुमे में शरीक होते थे आरिफ और आकिफ दोनों। चुनाचे इनके तो तहतु शऊर के अंदर भी तहें लगी हुई हैं मेरे फिक्र की और मेरे सोच की। इस एतबार से यह है कि इस काम का तसलसल रहेगा, उस तसलसल को सामने रखते हुए आप अपनी इस दिलचस्पी को बरकरार रखें, बल्कि पढ़ाएं और लोगों तक पहुंचाएं। बात अब अगली मंजिल तक जा रही है, अगली नस्ल तक जा रही है, तो आपकी तरफ से भी कुछ इसमें कोशिश होनी चाहिए। अब मेरी दूसरी बात का दूसरा हिस्सा है, मैं खुद अब क्या करना चाहता हूं। जब तक तो नीम माजूरी का मेरी कैफियत है, अभी जाहिर बात है मैं अभी सफर नहीं कर सकता, बाहर नहीं जा सकता, एकेडमी के अंदर ही चलना फिरना है, या फिर यह कि बहुत स्पेशल जतन करके मुझे कहीं ले जाया जा सकता है। उस वक्त तक तो मैं दो काम करूंगा। एक के लिए तो खास तौर पर मैं आपसे इस्तदा करता हूं कि दुआ करें कि अल्लाह मेरे कलम पर से गिराह खोल दे, मैं कुछ लिखना चाहता हूं। वैसे मेरा लिखा हुआ कम नहीं है, हमारा अब लिटरेचर जो है काफी बड़ी मिकदार में और छप रहा है, दिल्ली में बड़े पैमाने पर छप रहा है, और बहुत उम्दा, हमारी तबात से कहीं बेहतर तबात के साथ छप रहा है। तो इस पहलू से यह है, लेकिन यह कि बाज उसमें खला ऐसे हैं जो मैं चाहूंगा कि पुर कर दूं, और दूसरे ये कि मैं पिछली तहरीरों पर नजर सानी कर लूं। वो जो इकबाल ने कहा था, ओनली स्टोन्स डू नॉट चेंज, अगर किसी मामले में मेरी राय में कोई तब्दीली आई हुई इस अरसे के दौरान, तो मैं उसे वहां रिकॉर्ड कर लिया। एक तो यह काम है जो मैं अपने कमरे में बैठ के कर सकता हूं, दूसरा यह कि मुलाकात ही मेरे पास बहुत आते हैं। जैसे मैंने कहा था, पूरी दुनिया में गूंज है इस दर्स की, कोई कहीं से चला आ रहा है, कोई कहीं से चला आ रहा है, उन लोगों के साथ गुफ्तगू, और वो जो उन्हें मोहब्बत या कुछ अकीदत दर्स कुरान की वजह से हो गई है, उसे अमल के रुख पर डालना कि भाई आगे आओ काम करो, और उस अमल के जो खदो खाल है उन पर वाजे करना, ये मैं अपनी गुफ्तगुओं के जरिए कर रहा हूं, इस दौर में भी करता रहा। लोग आते हैं, दूर दूर से आते हैं, मुलाकातें होती हैं, मैं वाजे करता हूं। तो मुझसे मोहब्बत का तकाजा तो ये है, कुछ लोग अकीदत का इजहार करते हैं, आके हाथ चूमते हैं, मैं कहता हूं भाई ये नहीं है, असल काम ये है। ये दो काम तो मैं नीम माजूरी की जो कैफियत है उसमें भी कर सकता हूं, अगर अल्लाह इसे निकाल दे, उसके इख्तियार में है। मैं अगर मोबाइल हो जाऊं पूरी तरीके से, सफर भी कर सकूं, जा सकूं आ सकूं, तो फिर मेरे करने का काम असल में यह है कि दर्स कुरान एक इल्मी शय है, जो उसका एसेंस है, जो उसका पैगाम है, जो उसकी हिकमत है बुनियादी, वो जो मेरा बुनियादी फिक्र है वो बहुत पुख्ता है अल्हम्दुलिल्लाह सुब्हान अल्हम्दुलिल्लाह, और उसमें मेरी याददाश्त ने कोई खराबी पैदा नहीं की। उसको मैं घूमूं फिरूं, अब बजाय इसके कि इतवार जो है मेरा यहां फिक्स हो गया, हालांकि दूसरी जगहों पर भी कोई अगर इज्तवा करना हो तो दिन तो इतवार ही का बनता, जुमे में जाके आप तकरीर करें, जुमे में लोग आते हैं आखिरी वक्त में बैठे और बस, लेकिन ये इतवार में जो भी आएगा आएगा इरादे से आएगा। तो मैं ये काम जो है बुनियादी फिक्र, बुनियादी दावत, बाकी इल्मी चीजें जो है वो अपनी जगह पर है, मेरा अपना दर्स पूरा रिकॉर्डेड है, और ये बात आगे चलती रहेगी, इसमें तो कभी कोई स्टेसिस नहीं आएगा, कहीं जाकर बात खत्म नहीं होगी, बढ़ती जाएगी। ला तनकजी अजायब हूं वला यशबाउ मिनहुल उलमा। अब मेरी आखिरी बात है, मेरे दीनी मिल्ली तारीखी सियासी और इमरानी फिक्र का खुलासा, मेरे 50 साल से ज़ायद अरसे के मुताले गौर व फिक्र का हासिल, जिसे मैंने आज की इस अलविदाई नशस्त जो है दरस कुरान के एतबार से, तो उसका तोहफा जिसे मैं करार दे रहा हूं।
इसमें सबसे पहले एक शिकवा है। बहुत से लोग मोहब्बत करते हैं, मुहिब हैं, अकीदतमंद भी हैं, जैसा कि मैंने कहा आके हाथ भी चूमते हैं और अपनी अकीदत का इजहार करते हैं, तारीफें करते हैं। मैं खतरे में मुब्तला हो जाता हूं कि कहीं कोई तकब्बुर पैदा ना हो जाए, रोकता भी हूं। लेकिन अफसोस, सद अफसोस ये कि मेरे असल पैगाम पर तवज्जो नहीं देते। मैं आपसे भी ये शिकवा कर रहा हूं। हर कसे अज़ल ने खुद शुद यारे मन, इकबाल ने शिकवे किए हैं, तो नाबगा असर। हर कसे अज़ल ने खुद शुद यारे मन, हर शख्स अपने ख्याल में मेरा दोस्त बन गया है। वस दरूने मन नजुस असरारे मन, मेरे अंदर से उसने मेरी छुपी हुई चीजों को नहीं तलाश किया। मैं क्या हूं, क्या कहना चाहता हूं, क्या करना चाहता हूं, कोई नहीं। शायरी पढ़ ली और सर झूम गया, सर धुन लिया, बस इकबाल डे बना लिया। और इससे भी ज्यादा जो है, मरा यारा गजल खाने शमुर्दन, मुझे लोगों ने एक गजल खान समझ लिया, शायर समझ लिया। मैं इस तरह से, मुझे भी बस एक मुदर्रिस से कुरान समझ लिया गया। मेरी असल जिंदगी किस काम में बीती है, मेरे असल मकासद क्या थे, मेरे असल हदफ क्या थे, और हैं, अल्लाह का फजल है, एक शोशे का फर्क नहीं आया, वो क्या है, उस पर तवज्जो नहीं। इसको तो मैंने जरिया बनाया है, साजे सुकून बहाना इस, मेरा मकसद है। ये इस उम्मत मुस्लिमा का काफिला मुंतशिर हो गया है, ऊंटनियों ने तोड़ा ली हैं अपनी रस्सियां, नाका बेजमाम होकर कोई इधर कोई उधर, कोई इधर कोई उधर, इनको फिर एक काफिले की शक्ल में लाना चाहते, जमा हो जाएं, वो मंजिल के जो अल्लाह ने इनके लिए मुअय्यन की, रसूल ने मुअय्यन की, उसकी तरफ पेशकदमी करें। मेरा तो मकसद ये है। बहरहाल मैं इस सिमन में अपनी बातें आपसे अर्ज करूंगा बहुत इख्तिसार के साथ। देखिए, जहां तक तारीखी और मिल्ली मामले का ताल्लुक है, मैं माजी से इस वक्त सरफ नजर कर रहा हूं, वो बात लंबी बहुत हो जाएगी। अलबत्ता मेरी किताब साबिका और मौजूदा मुसलमान उम्मतों का माजी हाल और मुस्तकबिल, ये मौजूद है, इसको पढ़िए। माजी क्या है हमारा, बनी इसराइल का माजी क्या था, ये दो ही उम्मतें दुनिया में रही हैं, उम्मत साबिका, उम्मत मौजूदा हाजरा। हाल और मुस्तकबिल के बारे में जो बातें मेरे सामने आई हैं, और ये आई हैं किताब सुन्नत और हदीस की रोशनी में, और फिर जो अल्लाह ने ताकुल, अकल से किसी चीज को समझना, उसकी जो सलाहियत दी थी, उसका हासिल क्या है। नंबर एक, जैसे एक फर्द की जिंदगी की सबसे बड़ी हकीकत मौत है, इस दुनिया की भी सबसे बड़ी हकीकत अस्साह, जिसे हम कयामत कह देते हैं, एक वक्त आने वाला है, ये सब दिगरगुं हो जाएगा, पहाड़ जो है रेजा रेजा हो जाएंगे, ये हाई राइज बिल्डिंग्स जो है इनका नामो निशान नहीं रहेगा, मार्गल्ला टावर जैसे बैठ गया, या ट्विन टावर्स अमेरिका के जैसे बैठ गया, ये पूरी दुनिया कान सफ सफा, ये जमीन बिल्कुल खुली चटियल मैदान बन जाएगा। वो जलजला तो साह, सूरह हज की पहली आयत, या युहन्ना सुत्तकू रब्बकुम इन्ना जलजला तो सात शयुन हसीब, वो आएगा। उसके एक वक्फे के बाद कयामत आएगी। ये कयामत नहीं है, ये जिसको हम कयामत कह देते हैं, ये कयामत, ये असा है, जबकि पूरी ये आलम जो है ये हलाक हो जाएगा। कुछ अरसे के बाद फिर उन्हें उठाया जाएगा, ये उठाया जाने वाला दिन कयामत है। कामा यकूम कयामतन, कयामन खड़े होना, तमाम इंसान जिंदा कर दिए जाएंगे अपनी अपनी कब्रों से, या जहां जहां भी उनके कुछ बकाया जात कहीं हैं वहां से भागे हुए चले आएंगे।
उसके बाद यौम कयामत के बाद यौम आखिरत शुरू हो जाएगा। पहली बात तो ये सबसे बड़ी हकीकत, सबसे बड़ी हकीकत, सबसे बड़ी हकीकत। और अब अल्हम्दुलिल्लाह मेरी सोच यह कि वो ज्यादा दूर नहीं है। नौ इंसानी बहसियत मजमूई अपने क्लाइमेक्स को पहुंच गई है। बहरहाल पहली बात। दूसरी बात, अहादीस नबिया से मालूम होता है उस कयामत से पहले एक वक्त ऐसा आएगा कि दुनिया पर रूए अर्जी पर कोई एक साहिब ईमान भी नहीं होगा, काफिर मशरिक जलील। साहिब ईमान जो है एक खास वक्त में एक खास हवा चलेगी जो उनके दिलों में से ईमान को निकाल कर ले जाएगी, उनकी इंतकाल हो जाएगा उनका। और कयामत का जलजला जो है वो अहले ईमान पर नहीं आएगा बल्कि सिर्फ कुफार मुशरिकीन पर आएगा। उससे पहले एक दौर है जबकि पूरे कुरे अर्जी पर अल्लाह का दीन नाफिस होगा, कायम होगा, खिलाफत अला मिनहाज नबुवा का निजाम कायम होगा। यह गोया के क्लाइमेक्स होगा इंसान का। इंसान को बनाया गया था खलीफतुल्लाह फिल अर्ज, ये खलीफतुल्लाह फिल अर्ज और ये खिलाफतुल्लाह फिल अर्ज जो है ये पूरी दुनिया पर जब पूरे अर्ज पर कायम हो जाएगी तो वो इंसान का क्लाइमेक्स, आदम का क्लाइमेक्स ये होना है, होकर रहना है। अगरचे अभी हम नहीं सोच सकते कहां से हो जाएगा, किधर से हो जाएगा, हालात तो बहुत खराब है, बहुत खराब है, बहुत खराब, हमारी कोई हैसियत नहीं, परे कहा के बराबर नहीं, लेकिन होना है। ये खबर दी हुई है मोहम्मद रसूलुल्लाह की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वह हुआ सादिकुल मस्दूक। ये मेरे खुतबात खिलाफत नामी किताब के अंदर से ये चीजें आप पढ़ सकते हैं पूरी। अलबत्ता उससे पहले उम्मत मुस्लिमा पर अल्लाह के अजाब के बहुत बड़े बड़े शदाइद अभी आने हैं। कयामत उससे पहले एक दौर के जमीन पर अल्लाह अल्लाह करने वाला एक भी नहीं बचेगा, ये हदीस के अल्फाज है। उनको पहले ही मौत दे दी जाएगी, बड़ी सहल मौत, उससे पहले पूरी दुनिया में अल्लाह के दीन का गलबा, अल्लाह की हुकूमत, खिलाफत अला मिनहाज नबुव्वत। उससे पहले का दौर जो है जिसमें हम हैं इस वक्त, ये मुसलमानों के लिए शदाइद मसाइब, जिल्लत, मस्कनत, ज़ौफ, बेवकरी, बेहैसियती, कम हिम्मती, बेहमीयती, बेगैरती का दौर है। यह दौर शुरू तो हो चुका है कई सदियों से, कई सदियों पहले हमारी हुकूमतें एक एक करके ताश के पत्तों की तरह बिखर गई, यूरोपियन कॉलोनियलिज्म आया, छा गया पूरे आलम इस्लाम। तकरीबन 100 बरस पहले वो कॉलोनियल दख्त जो बिस्तर था वो लिपटा है, लेकिन उससे बड़ा कॉलोनियलिज्म आ गया, अब इक्तिसादी कॉलोनियलिज्म, तहजीबी कॉलोनियलिज्म है, इल्मी कॉलोनियलिज्म है, इक्तिसादियात में, तहजीब में, इल्म में, आज जिल्लत, मस्कनत। ये जो दो मरतबा बनी इसराइल के लिए आया है, ज़ुरिबत अलैहिम ज़िल्लत वल मस्कना, किसी कौम में से हिम्मत खत्म कर दी जाए, अंदरूनी ज़ौफ, जैसे आप कहते हैं कि एक शख्स है हट्टा कट्टा है लेकिन वो न्यूरोसिनिया का मरीज है भाई, आसाबी मरीज है, उसके अंदर दम है ही नहीं। वो हाल आज इस उम्मत मुस्लिमा का है, हट्टी कट्टी तो इतनी है कि 1.5 अरब, लेकिन हैसियत साइद का खुसाइद सैल, जैसे सैलाब के ऊपर झाड़ झकाड़ आ रहा होता है, जब सैलाब आता है आगे आगे, उस तरह की उसकी कैफियत है। जिल्लत और मस्करत का अजाब तो कई सदियों से चल रहा है, अब जो अजाब आ रहा है वो फिजिकल अजाब, कत्लो गारत, अफगानिस्तान में हमारी निगाहों के सामने हुआ है, इराक में हो रहा है, इराद अब टारगेट है, शाम टारगेट है, एक टारगेट वो है जो हमारे यहां जबान पर नहीं आता है और वो पाकिस्तान,
یہ جو ہے بڑے بڑے عذاب، بڑی بڑی جنگیں، تباہی، ہلاکت، بربادی، یہ ابھی آنے والی ہے. اس کے اعتبار سے خاص طور پر دو حصے میں کرتا ہوں امت مسلمہ کے، بلکہ تین حصے. پہلا حصہ تو یہ ہے عرب اور غیر عرب. عرب جو ہے بہت پریولیجڈ لوگ ہیں، ان میں سے حضور تھے، اس سے بڑی بات اور کیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. سب سے بڑی بات یہ کہ ان کی مادری زبان میں اللہ کا کلام موجود ہے. ہمیں تو پاپڑ بیلنے پڑتے ہیں عربی زبان سیکھے تو قرآن اپنی آنکھوں سے پڑھیں، ورنہ زیادہ زیادہ ترجمہ پڑھ لیں گے، اور ترجمہ جو ہے انسپائر کر نہیں سکتا انسان. اب اگر انہوں نے یہ کیا ہے کہ جیسے ہی کلونیلزم کا بستر ہٹا، عراق سے انگریز گئے، وہاں سے فرانسیسی چلے گئے، وہاں سے اطالوی چلے گئے وغیرہ وغیرہ، کسی نے اللہ کے دین کا رخ نہیں کیا، رخ کیا ہے تو یا ماسکو کا اور یا واشنگٹن کا. ان سے بڑا کرمنل اللہ کی نگاہوں میں کوئی نہیں. جن کے رتبے ہیں سوا، ان کے سوا مشکل ہے. ان پر تو جو عذاب آنے والا ہے، جس کی خبریں دی گئی ہیں احادیث کے اندر، میں تذکرہ کرنا نہیں چاہتا اس کا. یوں سمجھ لیجئے مبینہ طور پر جو ہولوکاسٹ پچھلی صدی میں سابقہ امت مسلمہ یہود پر آیا تھا، اس سے کئی گنا بڑا ہولوکاسٹ عالم عرب میں آنے والا. باقی جو غیر عرب مسلمان ہیں، ان میں خاص حیثیت جو ہے وہ پاکستان اور بنگلہ دیش کے مسلمانوں کی ہے، اور ثانوی درجے میں بھارت کے مسلمانوں کی. انہوں نے ایک ملک تقسیم کرایا اور بڑی خونی تقسیم ہوئی، لاکھوں انسان مرے، کروڑوں انسان ادھر سے ادھر ہوئے. کس لیے؟ اسلام کے لیے. پاکستان کا مطلب کیا لا الہ ہے، یہ اور کہیں نہیں ہوا. یہ جاوا سماٹرا میں نہیں ہوا، یہ کہیں اور نہیں ہوا، یہ ایران میں نہیں ہوا، یہ کہیں نہیں ہوا، یہ صرف اس ملک. بھارت کے مسلمانوں نے سپورٹ کیا اور آزادی دلوا دی. پاکستان کچھ دو خطوں پر مشتمل تھا. کرو بھائی، اب جو ہم پہ گزری سو گزری، جو ہم پہ گزرے گی سو گزر جائے گی، چھوڑو تم، جاؤ کرو. لیکن ہم نے کچھ نہیں، اللہ سے وعدوں کی خلاف ورزی کی، غداری کی، بے وفائی کی. اس کی دو سزائیں تو ہم پر آ چکی ہیں. ایک عمومی منافقت، اللہ سے وعدہ کر کے پھر جاؤ گے تو نفاق دل میں ڈالے گا اللہ. یہ سورہ توبہ کی آیات 75, 76, 77 کا مطالعہ کر لیجئے گا جا کر. آج پوری قوم منافق قوم ہے، الا ماشاءاللہ. ہمارا دستور منافقت کا پلندہ ہے. منافق کون ہوتا تھا؟ بظاہر قانونی طور پہ مسلمان، حقیقت میں کافر. ہمارے دستور میں قرارداد مقاصد ہے، فلاں دفاع ہے، فلاں دفاع ہے، لیکن حقیقت میں ہم کافر ہیں. وَمَن لَمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ. بنگلہ دیش کا معاملہ بھی یہی ہے. بھارت کے مسلمان تو انڈائریکٹلی اس میں مجرم ہیں، انہوں نے سپورٹ کیا تھا. اصل مجرم جو ہے پاکستان اور بنگلہ دیش کے مسلمان. یہ ہے اس میں جو ہے، اس سے علاج کیا ہے؟ اس کا نکلنے کی کوئی صورت ہے یا نہیں ہے؟ ایک ہی علاج ہے، ایک ہی علاج ہے، ایک ہی علاج. دنیا کے کسی ایک سائزیبل ملک کے اندر اگر اسلام کا نظام پورا قائم کر کے دنیا کو دکھا دیا جائے اور چیلنج کیا جائے، کم اینڈ سی ود یور اون آئیز دس از اسلام، تب وہ شہادت علی الناس کی ذمہ داری بطور فرض کفایہ ادا ہو جائے گی. پوری امت نہ بھی ایسا کر سکے، لیکن امت کا کوئی حصہ، کوئی سائزیبل ملک یہ کر کے دکھا دے تو یہ پوری امت کی طرف سے فرض کفایہ ہو جائے گی. جیسے جنازے کی نماز کچھ لوگ بھی پڑھ لیں تو فرض کفایہ ادا ہو گیا، باقی سب لوگ جو بستی کے ہیں وہ اس سے مستثنی ہو گئے. کوئی بھی نہ پڑھے تو سب مجرم ہوں، سب گناہگار. اس وقت ہم سب گناہگار، لیکن یہ کہ یہ 40 کروڑ کے قریب مسلمان جو میں نے آپ کو بتایا پاکستان، بھارت اور بنگلہ دیش میں ہیں،
30 करोड़ मुसलमान आलम अरब के हैं, 40 ये हैं, बाकी और है मुख्तलिफ मुतफर्रिक 70 करोड़, ये तीसरे दर्जे में। अगर हम किसी भी खित्ते में वो इस्लाम का निजाम कायम करके दिखा दें तो बहसियत उम्मत मुस्लिमा जो हमारा फर्ज मनसब ही था, ये तकुनु शुहदा अलन्नास, लोगों पर गवाही दो, ये है अल्लाह का दीन, आओ देखो, तो अल्लाह का ये अजाब खत्म होगा, सूरत हाल तब्दील होगी। ये मैंने जरा आलमी सतह पर बात की है, अब आइए पाकिस्तान। मैं आज भी इसका कायल हूं कि पाकिस्तान इसी काम के लिए कायम हुआ था। अल्लामा इकबाल का फिक्र, खासतौर पर 1937 में जो उनका खुतबा अलाहाबाद, उससे पहले उनकी शायरी, क्या कहने हैं उसके, जो सूर फूका था। फिर कायदे आजम ने 1938 से 47 तक जो राग अलापा है, इस्लाम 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 इस्लाम, उसके नतीजे में 1946 के इलेक्शंस के अंदर मुस्लिम लीग को हैसियत हासिल हुई, ये मुसलमानों ने हिंद की वाहिद नुमाइंदा जमा, और ये अल्लाह का असल में मोजज़ा है। मैंने लिखी है किताब इस्तेहकाम पाकिस्तान, पढ़िए उसको। मैं कहता हूं पाकिस्तान का क्याम एक मोजज़ा है। मोजज़ा क्यों जाहिर हुआ कि हमने कहा था अल्लाह हमें आजादी दे हिंदू से और अंग्रेज से, तो हम तेरे दीन का बोलबाला करें, खिलाफत राष्ट्रा का निजाम दुनिया को एक दफा फिर दिखा दे। मैंने इसीलिए अपनी उस किताब में इस्तेकाम पाकिस्तान में कुरान इस पाकिस्तान के क्याम को मोजज़ा कहा, और कायद आजम की शख्सियत के लिए मैंने लफ्ज इस्तेमाल किए मोजिज नुमा शख्सियत। लेकिन अफसोस सद अफसोस कि हमारी पहली नस्ल जो है वो इसमें बिल्कुल नाकाम हो गई, वादा खिलाफी की। हमने भी वाशिंगटन की तरफ अपना किबला सीधा कर दिया, मगरबी तहजीब व कल्चर के लिए दरवाजे खोल दिए। अमरीका की आलमी पॉलिसियों का एक आला कारण है ये, पूरे पाकिस्तान की तारीख है ये कोई आज की बात नहीं, ये सिर्फ मुशर्रफ की बात नहीं, पूरी पाकिस्तान की तारीख है। बहरहाल ये जो सजा का मामला था, ये मुनाफिकत की शक्ल में तो सजा हमें मिल गई, और एक बहुत बड़ा वार 1971 में पाकिस्तान दो लख्त, लाखों अफराद मारे गए, 93,000 हमारा कैदी उस हिंदू के कैद में गया कि जिस पर हमने कई हजार बरस कई 800 बरस हुकूमत की थी। पाकिस्तान मशरकी पाकिस्तान पाकिस्तान नहीं रहा, बांग्लादेश। लेकिन आज से कुछ 20 साल पहले जब पाकिस्तान की उम्र 40 बरस हुआ चाहती थी कमरी हिसाब से, मेरे दिल में उम्मीद का एक चिराग रोशन हुआ। पाकिस्तान के मुस्तकबिल के बारे में रजाइयत, उम्मीद, और वो खास इस हवाले से था कि एक फर्द की भी असल मैच्योरिटी की उम्र कुरान मजीद के रूह से 40 बरस है। इसी तरह बनी इसराइल की तारीख में 40 बरस का आदत बहुत अहम है कि जो नस्ल निकली थी मिस्र से, जो गुलामी का दाग उठाए हुए थी, उसने तो हजरत मूसा को कोरा जवाब दे दिया था कि हम जंग नहीं करेंगे, फज़हब अंता व रब्बुका फ़क़ातिला इन्ना हाहुना क़ाइदून। अल्लाह ने सजा दी, अब ये 40 बरस तक यहीं भटकते फिरेंगे सेराए तीह के अंदर, यतीहून फिल अर्द फइन्नहा मुहर्रमतुन अलैहिम 40 सना यतीहून फिल अर्द। लेकिन 40 बरस के बाद एक नई नस्ल जो पैदा हुई, सेहरा में पली बढ़ी थी, आजादी की फिजा में सांस लेकर उभरी थी, उसने जंग की। जोशुआ हजरत यूशा अलैहिस्सलाम, यूशा बिन नून, और फिर उनका दौर शुरू हुआ कामयाबी का। तो शायद 40 बरस तक पाकिस्तान भी सेहराए तीह के अंदर भटकता रहा है, शायद शायद, अल्लाह करे, उम्मीद थी।
اس امید کا مظہر ہے میری کتاب استحکام پاکستان، کتنوں نے پڑھی ہوگی آپ میں سے، میرا خون جگر ہے اس کے اندر، امید تھی کہ ہوگا انقلاب یہاں آئے گا اللہ کرے گا، لیکن چند ہی سال میں اس امید کے تار و پود بکھر کے رہ گئے، وائے ناکامی متائے کارواں جاتا رہا، کارواں کے دل سے احساس سے آ جاتا رہا۔ 97 میں یہ جو کتاب آئی تھی استقامت پاکستان، یہ 85-86 میں آئی ہے، لکھی گئی 85 میں، چھپی 86 میں۔ 92 میں میری کتاب وہ آئی ہے جس کا میں نے پہلے بھی ذکر کیا، تو پڑھیے ان کو خدا کے لیے، سابقہ اور موجودہ مسلمان امتوں کا ماضی حال و مستقبل، اس میں میں نے پاکستان کے لیے لکھ دیا یا سنگیز کیفیت، تین میں سے کوئی ایک انجام اس کا ہوگا۔ ایک تو یہ ہے جس کے کوئی آثار نہیں، کہیں نظر نہیں آ رہے، کوئی امید کی کرن نہیں کہ اس امت مسلمہ پاکستانیہ کو قوم یونس کی طرح توبہ کرنے کی توفیق ہو جائے اور عذاب ٹل جائے۔ اللہ کی قدرت سے بعید نہیں، لیکن کوئی امید کے آثار نظر نہیں آ رہے، بہرحال ایک ممکنہ بات ہے۔ دوسرا یہ کہ کوئی بڑا جھٹکا لگے 1971 والا، اس کو ہم نے مغربی پاکستان میں محسوس نہیں کیا تھا، یہاں محسوس کر کے لوگ جاگ جائے، یہ بھی بڑی کامیابی ہوگی۔ اگر عثمانیوں پر کوہ غم ٹوٹا تو کیا غم ہے کہ خون 7,000 انجم سے ہوتی ہے سحر پیدا۔ اور تیسرا میں نے لکھا ہے، آج بھی پڑھ لیجئے 97 کی چھپی ہوئی کتاب، تیسرا امکان یہ ہے کہ بھارت پاکستان کو فتح کرے، کروڑوں مسلمانوں کو قتل کرے، اپنی 1,000 سالہ غلامی کا پورا انتقام، اپنے انتقام کی پیاس کو بجھانے کے بعد، لیکن اس کے بعد پھر انشاءاللہ وہ ایمان لائیں گے اور فتنہ تاتار کی تاریخ دوبارہ دہرائی جائے گی، کروڑوں مسلمان ان کے ہاتھوں قتل ہوا، کروڑوں، پھر اسلام نے انہیں فتح کر لیا، وہ مسلمان ہو گئے، اور پھر عظیم ترین مملکتیں پوری دنیا کے اندر ان ترکوں نے قائم کی، ترکان تیموری ہندوستان، ترکان صفوی ایران، اور ترکان عثمانی کی تو کیا بات ہے، اناتولیہ سے شروع ہو کر ترکی جو ہے اس کا بھی ایشیائی حصہ صرف ان کے پاس تھا، پھر جو ان کا فتوحات ہوئی ہے، یورپ کا تقریباً آدھا مشرقی یورپ ان کے تحت تھا۔ ہے آیا فتنہ تاتار کے افسانے سے، پاسبا مل گئے کعبے کو سنم خانے سے، وہی جو قاتل تھے، صفاق تھے، پورے پورے شہر کے لوگوں کی آبادی کو قتل کر کے اور ان کی گردنیں علیحدہ کر کے، ان گردنوں کو، سروں کو، سریوں کو جمع کر کے ایک پہاڑی کی شکل دے کر اس کے اوپر تخت جما کر ایک تاتاری وحشی سردار شراب پی رہا۔ چشمے فلک نے یہ منظر بھی دیکھے ہیں۔ بہرحال یہ تین جو آپشنز میں نے 97 میں کہے تھے آج بھی میری کتاب میں موجود ہیں، انہیں پڑھ لیجیے۔ اور بدقسمتی ثم بدقسمتی ثم بدقسمتی، آج حالات اس سے بھی زیادہ دور جا چکے ہیں۔ آج سے 2 یا 2.5 سال پہلے میں نے یہ تقریریں کی تھیں، دو، آپ نے وہ بھی نہیں پڑھی ہوں گی۔ ایک تو عالمی سطح پر موجودہ عالمی حالات میں اسلام کا مستقبل، اور ایک پاکستان کے وجود کو لاحق خطرات و خدشات، حالانکہ اس کے لیے جو تقریر کا میں نے اشتہار دیا تھا اس میں عنوان کچھ اور تھا، کیا پاکستان کے خاتمے کی الٹی گنتی شروع ہو چکی ہے؟ ہاں، اس وقت مجھ پر خاصی مایوسی کا غلبہ ہے پاکستان کے مستقبل اور وجود کے بارے۔ 3 سال پہلے کی بات جو کہ تو قائم ہے، اس میں کوئی فرق نہیں پڑا۔ مانن پاکستان ختم ہو چکا ہے، ایک انڈیپینڈنٹ سوورن سٹیٹ کی حیثیت نہیں رہی ہے، آپ اب اس وقت جو ہے امریکہ کے لے پالک ہیں، اللہ اللہ خیر سے۔ شروع سے جو چیز چلی آ رہی تھی وہ اب اپنے کلائمکس کو پہنچ چکی، بش صاحب کیا کر کے گئے ہیں، کشمیر بھول جاؤ، ذکر بھی نہیں،
ना इंडिया में जिक्र किया ना यहां किया। अभी तुम्हें और बहुत कुछ करना है, भारत से मुआहदा हुआ है, तुमसे नहीं हो सकता, भारत बहुत बड़ी है। आज से कोई 40 साल कबल मैं बड़े भाई के साथ मशरकी पाकिस्तान था उस वक्त, 67-68 की बात कर रहा हूं, सैर के लिए गए थे। मेरे एक हमनान असरारुल हक साहब वहां पे चीफ इंजीनियर थे पाक पीडब्ल्यूडी के, उन्होंने दावत दी थी आप, मैं यहां हूं सैर करा दू ढाका और मुख्तलिफ जगह, चटागोंग, चौटोग्राम जिसे कहते हैं। वहां एक मुलाकात में असरारुल हक साहब ने, वो अब अमरीका जा चुके हैं, वहीं क्या बात हो गए पहुंची वहीं, ये खाक जहां का खबीर था, उन्होंने एक जुमला कहा जिस पर मुझे बहुत तैश आया था। जुमला सुनिए, इंडिया इज ए वेरी ग्रेट कंट्री एंड पाकिस्तान इज ओनली ए न्यूसेंस टू इट। अंग्रेजी दान लोगों ने तो समझ लिया होगा, भारत एक बहुत बड़ा मुल्क है और पाकिस्तान उसके लिए थोड़ी सी सरगरानी का बाइस है, बस खत्म। आज ये जुमला 100% आपके निगाहों के साथ, अगर आंखें बंद किए रखें तो और बात है, अगर हालात के रुख को ना पहचानना चाहें तो पहले लगे रहे अपने धंधों में, कारोबार में, लाला खैर सल्लम, और सूरत हाल ये पेश आ चुकी है। उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है, लेकिन इस सब के बावजूद अभी उम्मीद का चिराग मेरा गुल नहीं हुआ है, मध्यम पड़ गया है, टिमटिमा रहा है, लेकिन मेरा एक जो उम्मीद का सहारा है वो 400 बरस की तारीख है भारत की, हिंदुस्तान की, जिसके कुछ मंतकी तकाजे नजर आते हैं, और मुस्तकबिल की पेशेन गोइयां हैं मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो या माजी में रोशनी नजर आती है या मुस्तकबिल, हाल में नहीं, कुछ नहीं। वी हैव बीन कट टू साइज, और जो थोड़ा सा शोशा छोड़ा है मुशर्रफ साहब ने कि मेरा जो चीन का दौरा था वो इसी मकसद के लिए था, वो बैलेंस करने के लिए गए थे। अव्वल तो चीन आपको घास डालेगा नहीं, अभी तवील अरसे तक उसका इरादा कन्फ्रंटेशन का है ही नहीं, वो अपनी इकोनॉमी को डेवलप करने में लगा हुआ है। सानियन अगर आपकी कोई पेशरफ्त हो गई तो आपके ऊपर जबरदस्त हमला जो है भारत का और अफगानिस्तान की तरफ से, दोनों तरफ से, आप शिकंजे में हैं। वो अफगानिस्तान जो हमारा दोस्त था और हम उसके दोस्त थे और इमदादी थे, करजई के बयान सुनिए, ये कौन हिज मास्टर्स वॉइस है, वो ये उसकी बात नहीं है, ये बुश की बात है। बुश ने कुछ बातें यहां आके कर दी थी, कुछ बातें पहले ही पहुंचा दी थी थ्रू करजई। आज से 2-3 महीने पहले एक इंटरव्यू छपा था अकरम जकी साहब का, जो डिप्लोमेट भी रहे हैं और ब्यूरोक्रेट भी रहे हैं, ये कौमी डाइजेस्ट में उनका इंटरव्यू छपा था और उन्होंने ये कहा था, लिख के रख लो अनकरीब भारत पाकिस्तान पर बहुत बड़ा हमला करे। अगर जरा भी महसूस हुआ कि चाइना और पाकिस्तान और करीब आ रहे हैं तो ये फिर ये कांटा फिर निकाल देना पड़ेगा, ये तो फिर बहुत बड़ी बात बन जाएगी उनके लिए, ये तो कांटा होगा फिर दरमियान में। बहरहाल इसके बावजूद मैं आपसे कह रहा हूं, उम्मीद है कि शायद कोई मौजजा अल्लाह ताला के तरफ से, पाकिस्तान का कयाम भी मौजजा था और फिर तातारियों का मौजजा कुछ था तो अब भी मौजजा हो सकता है, तातारियों की तारीख जो है तो दोहराई जा सकती है, और फिर लेकिन इसी खित्ते से इस्लाम का इहया होगा, चाहे हमारे करोड़ों मर जाएं और उसके बाद हिंदू मुसलमान हो। और यह पेशेनगोई शाह वलीउल्लाह देहलवी की है कि एक वक्त आएगा कि हिंदुस्तान की ऊंची जात के लोगों की अक्सरियत इस्लाम कबूल कर लेगी,
देखिए हमारे ذہن में ख्याल भी आता है तो निचली जात का, शेड्यूल्ड कास्ट का, शूद्रों का नहीं, ऊंची जात के हिंदुओं की अक्सरियत जो है इस्लाम कबूल कर ली। अब आइए आखिरी क्लाइमेक्स, ये तो हालात हैं, तारीख का रुख है, जा रहा है, पाकिस्तान किधर जा रहा है मैं रोक नहीं सकता, आप रोक नहीं सकते। हमारी जो भी गलतियां हैं, कोताहियां हैं, वादा खिलाफियां हैं, उनकी क्या सजा हमें मिलती है, हम उसके मुस्तहिक हैं, हम कोई शिकवा नहीं कर सकते। असल मसला फर्द का है, जहां से मैंने बात शुरू की थी, जिंदगी की सबसे बड़ी हकीकत मौत और दूसरी सबसे बड़ी हकीकत आखिरत। एक फर्द जो है वो अपनी आकबत कैसे दुरुस्त करे, तारीख के धारे का रुख मोड़ना तो मेरे लिए या आपके लिए मुमकिन नहीं है। हां अल्लाह जब चाहे वो घास के तिनकों से भी करवा सकता है, अबाबील की चोचों के अंदर छोटे छोटे कंकरों से हाथियों को और पूरे अब्रहा के लश्कर को हलाक कर सकता, उसकी है कुदरत है। लेकिन इंफरादी निजात, मैं हूं, मेरी कब्र है, मेरे साथ में है, इसके लिए क्या करना है, अल्लाह की रजा और आखिरत की निजात के हुसूल के लिए दो शर्तें हैं, ईमान और अमल सालेह। ईमान भी कानूनी ईमान नहीं जिसकी बिना पर आप मुसलमान कहलाते हैं, कानूनी तौर पर तो सब मुसलमान है, जो जानी है, शराबी है, बदमाश है, चोर है, उचक्का है, डाकू है, सूद खाता है, कुछ भी करता है, मुसलमान तो है। हकीकी ईमान, दिल वाला ईमान, नूरे कल्ब बन जाए, वो ईमान दरकार है, उसके बगैर निजात नहीं है। और उसका जरिया कुरान हकीम है, पढ़ो पढ़ाओ, सीखो सिखाओ, फैलाओ। जो मैंने अर्ज किया, वैसे तो जिंदगी के 40 साल तो मैंने इतवार के दर्स के बारे में कहे थे, मैं तो ये काम कर रहा हूं 19 बरस की उम्र से, मेडिकल कॉलेज के तालिब इल्म की हैसियत से दर्स कुरान। ये ईमान हकीकी कुरान से मिलेगा, ये हमारी तहरीक का, मेरे काम का, मेरी जिद्दोजहद का, जिंदगी की जो भी मेरी सही और मसाई है उसका एक हिस्सा है कुरान। अंजुमन खुदाबुल कुरान, हल्का मुताला कुरान, कुरान एकेडमीज, कुरान कॉलेज, कुरानी तरबियत गाहें, कुरान कॉन्फ्रेंसें, ये नाम अल्लाह के फजल करम से हमने ताजा किया। एक वक्त था कि इस पूरे शहर लाहौर में मेरे सिवा कोई और काम ये कर ही नहीं रहा था, अब अल्लाह का शुक्र है बहुत से इदारे हैं, तर्जुमा कुरान के इदारे बने हुए हैं और चार चार छह छह महीने के कोर्सेज का ऐलान होता रहता है। अलहुदा खवातीन के अंदर एक बहुत बड़ा इदारा है। अगरचे इन चीजों के अंदर वो इनकलाबी रंग नहीं है, बहरहाल है कुछ ना कुछ तो पैदा होगा उस अमल साले का जो तस्वुर हमारा है उसके लिए लफ्ज है फर्ज। वैसे तो उससे आगे है, नवाफिल है, मुस्तहबात है, फर्ज इस पर निजात का दारोमदार। अलबत्ता ये फर्ज क्या है ये समझ लीजिए, सबसे बड़ी बदकिस्मती ये है कि इनका तस्वुर हमारा महदूद हो गया। नमाज, रोजा, हज, जकात फर्ज, कोई करता हो तब भी जानता है कि ये फर्ज है, कोई ना करता हो तब भी जानता है कि ये फर्ज है, कोताही है मेरी, मनी कर रहा हूं ठीक है तो फर्ज। एक फर्ज जिसका ताल्लुक कानूनी इस्लाम से नहीं है, हकीकी ईमान से है, वो है जिहाद फी सबीलिल्लाह, जिसके बगैर निजात नहीं है। इसलिए कि ईमान का लाजमी तकाजा वो है जिहाद फी सबीलिल्लाह, ये नहीं करेंगे तो निजात नहीं है। ईमान का तकाजा वो है, हकीकी ईमान का तकाजा वो है। इस्लाम के अरकान यही है, कलमा शहादत, नमाज, रोजा, हज और ज़कात, ये इस्लाम के अरकान। ईमान का रुकन आजम, रुकन रकीन, जिहाद फी सबीलिल्लाह, इसके तीन लेवल है। पहला जिहाद नफ्स के खिलाफ, माशरे के खिलाफ, शैतान के खिलाफ, ताकि आप वाकई अल्लाह के बंदे बन जाएं,
उसकी इताअत और इबादत का हक अदा करे। ये पहला काम। मुकम्मल इताअत आप नहीं कर सकते जब तक कि बातिल निजाम आपके सर पर है। सूद को आप खत्म नहीं कर सकते, फिजा के अंदर मौजूद है जो मेरी सांस के साथ मेरे अंदर जा रहा है। चोर का आप हाथ नहीं काट सकते जब तक कि वो निजाम कायम ना हो। लिहाजा हमारी बंदगी जो है ना, बंदगी मेरी बंदगी है, हमारी बंदगी जुज़वी है। लेकिन जिस हद तक भी अल्लाह के अहकाम पर आप अमल पैरा हो सकें और ना करें तो आप मुजरिम। जिस हुक्म पर अमल पैरा हो सकते हैं अमल पैरा हो जाए, और जो कमी रह जाएगी उसका एक कफारा है जो मैं बाद में बयान करता हूं। पहला फर्ज यह है, इसी में नमाज आ गई, रोजे आ गया, हज आ गई, जकात आ गई, हराम खोरी से बचना आ गया, हलाल पर इक्तफा करना आ गया, सारी चीजें आ जाएंगी। दूसरा फर्ज है दावत और तबलीग। अब इसी की दावत दो, इसी की तरफ बुलाओ, अपनी अपनी जहनी सतह के मुताबिक। जो इंटेलेक्चुअल है वो इंटेलेक्चुअल्स को दावत दे, जो आम पढ़ा लिखा आदमी है वो आम पढ़े लिखे आदमियों को दावत दे, जो जाहिल है वो भी दावत दे, वो लोगों के सामने रोए, भाइयों मैं तो जिंदगी गंवा बैठा लेकिन तुम्हारे अंदर अभी दम है, दीन सीखो और सिखाओ, पढ़ो और पढ़ाओ, समझो और समझाओ। खैर हुकुमन तअल्लम अल-कुरान वअल्लमा। अगर ये आप नहीं करते तो आपका ईमान मौजूद नहीं है। इस पर मेरे दुरूस, इस पर पूरा मुंतखब निसाब कुरान मजीद का, जिसके बारह दर्श दिए, अपने पास से नहीं कह रहा, कुरान से कहा है मैंने, कुरान से साबित किया, एक एक लफ्ज कुरान से साबित किया है, कुरान ही से बयान किया। नंबर तीन, उस दीन को कायम करने की जिद्दोजहद करो। ये सबसे कठिन, सबसे ऊंची मंजिल है, और यही कफारा होगा जो तुम्हारी अपनी इबादत और इताअत के अंदर कमी है। कायम करने की जिद्दोजहद करोगे, जान खपाओगे, माल खपाओगे, ये कफारा हो जाएगा उस कमी का। जैसे आपने कोई कसम खाई थी तोड़ दी तो कफारा है ना, किसी ने रमजान का रोजा तोड़ दिया था तो कफारा है, 60 रोजे मुतवातिर रखो, कफारे हैं। तो ये जो मेरे अंदर सूद जा रहा है और ये जो मैं ऐसे निजाम में रह रहा हूं, सांस ले रहा हूं जहां इस्लाम गालिब नहीं है, कुफर है, शिर्क है, वमन लम यहकुम बिमा अंज़लल्लाह फौलाइका हुमुल काफिरून, वमन लम यहकुम बिमा अंज़लल्लाह फौलाइका हुमुल फासिकून, उलाइका हुमुस ज़ालिमून। इस इकामत दीन की जिद्दोजहद फर्ज है, फर्ज है, फर्ज। काश के मेरी ये बात आपके दिलों के नीचे उतर जाए, वरना बात वही होगी कि हर कसे जन शुद्ध, जन खुद शुद्ध यार मन, बस दरून मन न जुस्त असरार मन। ये जिद्दोजहद कभी सोचिए तो सही ना। मुझे बावले कुत्ते ने काटा था, मैंने अपनी मेडिकल प्रैक्टिस छोड़ी थी, भाई मैं मौलवी नहीं था कि दरसे कुरान मेरा काम हो, ये एक तहरीक थी, इसके मकासिद थे, उसका जरिया ये था, कुरान के जरिए ईमान पैदा करो ताकि ईमान के जरिए से जिहाद पैदा हो, उसके लिए जिंदगी खपाई। अब इसकी जो शराइत है कि कामत दीन की जिद्दोजहद की, उसमें से पहली शर्त जमात। ये काम अकेले नहीं हो सकता, खुद अपनी इस्लाह अकेले हो सकती है, अगरचे कोई आपको माहौल अच्छा मिल जाए तो आसानी हो जाएगी, लेकिन अकेले भी हो सकती है। दावत, तबलीग, तालीम, ये इंफरादी तौर पर भी हो सकती है। हजरत नूह इंफरादी तौर पर 900 बरस तक दावत देते रहे लोग, और इसके लिए इदारे भी कायम हो सकते हैं, अंजुमनें कायम हो सकती है, फाउंडेशन कायम हो सकते हैं, पब्लिशिंग हाउसेस कायम हो सकते हैं, समो बसर के निजाम कायम हो सकते हैं, ठीक है, इदारे, इंस्टीट्यूशन, अंजुमनें, एसोसिएशन। लेकिन इस तीसरे लेवल पर आकर जमात, ला इस्लाम इल्ला बिल जमात,
مردوں اور عورتوں دونوں کے لیے. اس کی بنیاد بیعت, عورتوں کی بیعت قرآن مجید میں موجود ہے. مردوں کی بیعت کا ذکر ہے لیکن حدیث کے اندر اس کے الفاظ ہیں. جماعت, لا اسلام الا بالجماع, انی آمرکم بخمس بالجماعت والسمع والطاعت والہجرت والجہاد فی سبیل اللہ. یوں سمجھ لیجئے جس نے یہ سمجھ لیا کہ اقامت دین کی جد و جہد فرض ہے, اسے جاننا چاہیے کہ اس کے لیے التزام جماعت فرض ہے. میری سوچ یہ ہے خدا کے لیے, سمجھ لیجئے, علمی نکات اپنی جگہ ہے, قرآن مجید کی حکمتوں کی باریکیاں اپنی جگہ ہیں, ان کا تو کوئی احاطہ کر ہی نہیں سکتا. اس کا ایسنس کیا ہے, اس کا تھرسٹ کیا ہے, وہ چاہتا کیا ہے, وہ کس چیز کو ایمفیسائز کرتا ہے, کس چیز کو مرکز بناتا ہے, اس کو سمجھیے. اقامت دین کی جد و جہد فرض, اس کے لیے التزام جماعت فرض, فرض. اور دیکھیے فرض کے بارے میں جان لیجئے, ایک فرض کا تاریخ تمام فرائض کا تاریخ ہے. اگر ایک شخص کہتا ہے نماز تو میں پڑھوں گا, پنج وقتہ پڑھوں گا, روزہ نہیں رکھوں گا, بھائی ختم, نماز بھی گئی, روزہ بھی فرض ہے, رمضان کا روزہ فرض ہے. صاحب استطاعت اگر حج نہیں کر رہا ہے تو اس کو بھی کفر سے تعبیر کیا گیا, فرض ہے, ادا کرو. زکات نہیں دیتا تو کیا اسے تو خلاف جہاد کیا گیا, انہیں مرتد مانا گیا. تو ایک فرض کی جو ہے انکار یا اس کا ترک, وہ پورے دین کا ترک ہے. اٹس این آرگینک ہول. اقامت دین کی جد و جہد کی فرضیت, پھر اس کے لیے التزام جماعت کی فرضیت. البتہ یہاں ایک سوال پیدا ہوگا, جماعت آپ کو تلاش کرنی پڑے گی. خود جماعت بنانا آسان نہیں ہے, دانتوں پسینہ آتا ہے جماعت بنانے میں, لیکن چلتا ہوا قافلہ مل جائے تو کیا کہنے, اللہ کا فضل, اللہ کا کرم, ایک جماعت ہے. لیکن اب آپ کے لیے کیا ہے, کئی جماعتیں کیا کریں. میں اس کا ایک جواب دیا کرتا ہوں, بھائی آپ کے پاؤں کو جوتے کی ضرورت ہے نا, آپ یہ کہہ کر گھر میں نہیں بیٹھ رہتے کہ پتہ نہیں جوتا صحیح کہاں ملتا ہے. کسی زمانے میں تو وہ گتے کا ہی سول لگا دیتے تھے اندر, کہاں سے ٹھیک ملتا ہے ابھی کیا پتا. تو کیا آپ جوتا نہیں خریدیں گے؟ آپ جائیں گے بازار دیکھیں گے, منڈی دیکھیں گے, دکانیں دیکھیں گے, قیمتیں کمپیئر کریں گے, ذرا موڑ پروڑ کے دیکھیں گے, خریدیں گے. اٹس اے نیسیسٹی. جماعتوں کو آپ اسٹڈی کریں, یہ بھی آپ کا جہاد ہے, جماعت کی تلاش. البتہ میں یہ بتا سکتا ہوں کہ چار اوصاف دیکھیے اس جماعت کے اندر. نمبر ایک, اس کا ڈکلیئرڈ گول اقامت دین, نظام کو بدلنا, اسلام کے پورے نظام کو قائم کرنا, یہ ڈکلیئرڈ گول ہونا چاہیے, اعلانیہ مقصد اور ہدف. نمبر دو, اس کا ڈسپلن ہونا چاہیے, وہ سمع و طاعت جس کی بیعت حضور نے لی تھی, سنو اور عمل کرو. حضور کے لیے وہ ایبسولیوٹ لی تھی, جو حکم دے ماننا ہے, غلطی کا امکان ہی نہیں, نبی ہے, معصوم ہے. اب یہ ہوگا کہ سنو اور اگر شریعت کے خلاف نہ ہو تو مانو, بس. سمع و طاعت فی المعروف, لیکن ہوگی سمع و طاعت, لسن اینڈ اوبے. There's not to reason why, there's but to do and die. فوج کا ڈسپلن کیا ہوتا ہے؟ سپاہی پوچھے افسر سے, جناب آپ یہ حکم مجھے کیوں دے رہے ہیں؟ کیا ہوگا, وہ فوج ہوگی. جو حکم دیا کرو, do and die. یہ جماعت اس نظم کے ساتھ, اور اس نظم کے لیے بنیاد بیعت. دنیاوی تری تنظیمیں, associations, political organizations, اور چار آنے کی میمری والی تنظیمیں, سیاسی تنظیمیں کچھ اور ہوتی ہیں, فلاحی تنظیمیں کچھ اور ہوتی ہیں, محض تبلیغی تنظیم کچھ اور ہوتی ہے. نہیں, یہ حزب اللہ کا کی بنیاد بیعت سم و طاعت فی المعروف.
تو میں بیان کر رہا تھا نمبر ایک ڈکلیئرڈ گول اقامت دین، پورے دین کے پورے نظام کو قائم کرنا، نمبر دو ڈسپلن سب ہوتا ہے، نمبر تین ان سے پوچھئے کہ آپ کی میتھوڈالوجی کیا ہے، کس طریقے سے آپ دین قائم کرنا چاہتے ہیں، الیکشن کے ذریعے، ایجیٹیشن کے ذریعے، گوریلا وارفیئر کے ذریعے، فوج میں بغاوت کرانے کے ذریعے، کون سا راستہ آپ کا؟ اگر آپ کا راستہ حضور کی سیرت سے ماخوذ نہیں ہے تو منزل تک پہنچنے کا کوئی امکان ہے ہی نہیں، یو ول بی لاسٹ. یہ کام تمام انبیاء اور رسل کی تاریخ میں صرف حضور کے دستے مبارک سے ہوا ہے، صرف. اب بھی ہونا ہے جس کی خبر میں آپ کو دے چکا ہوں، پوری دنیا پر ہونا ہے، کہیں سے شروع ہوگا پھر پوری دنیا تک پھیلے گا. یہ دی ہوئی خبریں ہیں محمد رسول اللہ کی، وہ صادق المصدوق، وہ سچے ہیں، ان کی سچائی پر اللہ گواہ ہے، پوری کائنات گواہ ہے، نو انسانی گواہ ہے. تو ہونا ہے، لیکن ہوگا اسی طریقے سے. لا يصلح آخر هذه الأمة إلا بما صلح به أولها. اس امت کا آغاز حضور اور خلافت راشدہ، اس کا اختتام پھر آئے گا جبکہ پوری دنیا پر اللہ کا دین اور خلافت کا نظام آئے گا. یہ اول ہے، وہ آخر ہے، درمیان میں جو کچھ ہے وہ میں نے چھوڑ دیا تھا آج کی گفتگو سے. لیکن جس طریقے سے، جس عمل سے، جس طریقہ کار سے وہ پہلے منزل سر ہوئی تھی، اسی سے ہوگی. مانگے تانگے کے مستعار، ادھر سے مانگ لیا، ادھر سے سیکھ لیا، ادھر سے لے لیا، ادھر سے لے لیا، اس سے یہ کام نہیں ہوگا، چاہے خلوص کی انتہا ہو. خلوص اپنی جگہ ہے، خلوص کا اجر آخرت میں ملے گا، لیکن اگر طریق محمدی اور طریق کار اور منہج محمدی اگر اختیار نہیں کیا ہے تو کامیاب نہیں ہوں گے. اس کے لیے میری کتاب خدا کے لیے پڑھیے، منہج انقلاب نبوی، میرا صاحب الصلوۃ والسلام، اور چھوٹی سی ایک کتاب بھی ہے اس کا خلاصہ، رسول انقلاب کا طریق انقلاب. رسول انقلاب ایک ہی ہے تمام رسولوں میں، جن کے ہاتھوں انقلاب آیا ہے، پوری دنیا مانتی ہے، عظیم ترین انقلاب آیا. میں تو ایک جملہ نقل کیا کرتا ہوں برنارڈ شاہ کا، نے گاندھی کے بارے میں کہا تھا، ہی از اے سینٹ امنگ پالیٹیشنز، سیاست دانوں میں تو وہ لگتا ہے کوئی مہاتما ہے، کوئی روحانی آدمی ہے، سینٹ ہے، سادھو ہے. ہی از اے سینٹ امنگ پالیٹیشنز اینڈ اے پالیٹیشن امنگ سینٹس، ان کے اندر وہ پالیٹیشن ہے. تو میرا یہ جملہ ہے، میں اس ڈر سے کے ساتھ معذرت کرتے ہوئے اللہ سے معافی چاہتے ہوئے کہہ رہا ہوں، حضور کی شان شایاں یہ بات نہیں بنتی ہے، لیکن یہ سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں. ہی واز اے ریولوشنری امنگس دی پروفٹس اینڈ اے پروفٹ امنگ دی ریولوشنریز. تاریخ انسانی میں جتنے انقلاب آئے ہیں اس سے سب سے بڑا انقلاب محمد نے برپا کیا، اور تاریخ انسانی میں جتنے نبی اور رسول آئے ان میں سب سے بڑے نبی اور رسول محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم. تو منہج انقلاب نبوی. چوتھی چیز، جو بھی جماعت ہے جس کے بارے میں آپ سوچ رہے ہیں، اس کی قیادت کے قریب جا کر دیکھیے، دیکھیے نہیں سونگیے. یہ سونگنا بھی میں کہہ رہا ہوں، اس کے علاوہ ایک اور ہے جس کو آپ ای ایس پی کہتے ہیں، ایکسٹرا سینسری پرسپشن. قریب جا کر آپ کو محسوس ہو جائے گا کہ آیا ان قائدین کے اندر خلوص اور اخلاص ہے یا یہ دکانداری ہے. لیکن اس میں میں نے کہا قائدین کے پاس، اس لیے کہ پیچھے چلنے والوں میں ہر طرح کے لوگ ہوتے ہیں. جب حضور کے پیچھے چلنے والوں میں بظاہر منافقین بھی تھے، مسلمان تو شمار ہوتے تھے، مسجد نبی میں نمازیں تو پڑھتے تھے، ان کا سردار پہلی صف میں ہوتا تھا اور کھڑے ہو کر تلقین کرتا تھا حضور کے خطبے سے پہلے کہ لوگوں غور سے سنو، یہ اللہ کے رسول ہیں، جبکہ وہ نہیں مانتا تھا اللہ کا رسول، جھوٹ تھا. اذا جاءك المنافقون قالوا نشهد انك لرسول الله والله يعلم انك لرسول والله يشهد ان المنافقين لكاذبون. تو چوتھی چیز یہ ہے کہ سونگیے. یہ چار چیزیں اگر کسی جماعت میں
33% पास मार्क्स की हद तक भी नजर आ जाएं चारों, उस जमात में शामिल होना फर्ज है। मैं फर्ज के लफ्ज की तकरार कर रहा हूं, खुदा के लिए, विद ऑल एम्फेसिस एट माय कमांड, जो मैं बात कह रहा हूं ये मेरा अलविदाई खिताब है, मेरा तोहफा है जो मैं दे रहा हूं। मुख्तसर अल्फाज में मैं वो बातें कह रहा हूं जो मेरी बड़ी बड़ी किताबों में लिखी हुई, जो दो दो ढाई ढाई घंटे की तकरीरों में एक एक मौजू पर बात हुई है, मैंने आज सबको उनको जमा किया। बहरहाल अगर तो जमात मिल जाए तो उसे अपने लिए नेमत समझिए, अल्लाह का फजल समझिए, अल्लाह का करम समझिए। ये अल्फाज मैंने 1954 के आखिर में जमात इस्लामी की रुकनियत की दरख्वास्त देते हुए लिखी थी कि मैं जमात इस्लामी के वजूद को अपने लिए एक बहुत बड़ी नेमत समझता हूं कि काफिला चल रहा है जिसमें मैं शामिल होकर अपने दीनी फराइज बशमूल इकामत दीन की जद्दोजहद के उसके अदायगी कर सकता हूं। न होती तो खुद को जमात बनाना आसान काम नहीं था। लेकिन मैं आखिरी बात कह दूं, फर्ज कीजिए कि आप इन चार चीजों के हवाले से सारी जमातों को रिजेक्ट कर दें, जमात इस्लामी में ये खराबी, तंजीम इस्लामी में ये खराबी, JUI में ये खराबी, JUP में ये खराबी, तबलीगी जमात में ये खराबी, फला में ये शॉर्ट कट, फला में ये तकसीर, तो अब आप पर लाजिम है कि आप खड़े हों, जमात बनाएं। फर्ज कीजिए आपकी तरफ एक आदमी आता, कोई बात नहीं, एक अकेला, दो जमात, एक इमाम, एक मुक्तदी जमात का आपको सवाब मिल जाएगा। नबी भी ऐसे गुजरे, उनके साथ कोई नहीं आया, कोई परवाह नहीं। क्या जब कि अल्लाह ताला आपकी तरफ लोगों का रुझू कर दे, लोग आ जाए। लेकिन जमात के बाहर इस्लाम नहीं, ला इस्लाम इल्ला बिल जमा। और बैत के लिए आया, मैं माता मैं सफी और कहीं बैत उन फकत माता भी ततन जाहिलिया, जो मुसलमान मरा इस हाल में कि उसकी गर्दन में बैत का कलादा नहीं था, वो जाहिलियत की मौत मरा, इस्लाम की मौत नहीं मरा। इस एतबार से फिर आदमी खुद खड़ा हो। बहरहाल ये चीजें हैं, इनके लिए दमादम जन, दमादम जन, दमादम जन, बानशय दरवेशी दरसाजो दमादम जन। अब ये कि अगर आपकी कोशिशों को कुछ कामयाबी नजर आ रही हो, अल्लाह का फजल समझिए, कि आपकी ताकत और सलाहियत का नतीजा नहीं है, कि अल्लाह की तौफीक। नहीं आए कोई परवाह नहीं, कतरंग कोई परवाह नहीं, कतरंग कोई परवाह नहीं। अगर आप लगे रहे लगे रहे लगे रहे तो दुनिया में कोई तब्दीली आए ना आए, आपकी आकबत संवर जाएगी, आप अल्लाह के यहां जाके सुरखरू हो जाए, बशर्ते कि अपना सब कुछ लाकर डाल दिया हो बाजार, महज उंगली कटाकर जो है शहीद ना बन जाए, महज किसी जमात का फॉर्म पुर करके ना समझे कि बस पहुंच गए, वो तो एंट्री है। अब उसके बाद आपने उसमें कितनी मेहनत डाली है, कितना वक्त सर्व किया है, कितना अपना खून जलाया है, कितनी अपनी नींदें हराम की हैं, कितना अपना पैसा लगाया, ये तो अल्लाह जानता है, कितनी अपनी औलाद को उस काम के लिए तैयार किया है, उसके एतबार से मदारिज होंगे, मरातिब होंगे, ऊंचे से ऊंचे मराती, ऊंचे से ऊंचा। बहरहाल यह है हमारी कामयाबी, उलाए कहुमुल मुफ्लिहून, उलाए कहुमुल राशिदून। अभी हमने पढ़ा था फमन ज़ुहज़िहा अनिल नार वउदखिल जन्ना फकत फास, उलाए कहुमुल फाइसून। इसका कोई ताल्लुक इससे नहीं है दुनिया में कायम हो या ना हो। अगर कजरो है अंजुम आसमा तेरा है या मेरा, ये सारा मामला अल्लाह का है, उसकी हिकमत है। इब्राहिम के हाथों नहीं हुआ, खलीलुल्लाह है, इमामुन्नास है, अबुल अंबिया है, इंकलाब तो नहीं आया। मूसा के हाथों नहीं हुआ, जिनके जिक्र पर 1/13 कुरान, 550 आयतें कुरान की हजरत मूसा के जिक्र पर है, चले गए दुनिया से खाली हाथ, खाली हाथ इस मानी में,
हालांकि अगर उस वक्त उनकी कौम जो है इनकार न करती, जंग करते, तो उसी वक्त इस्लामी रियासत कायम हो जाती। लेकिन इनकार किया तो 40 बरस के लिए अर्ज़ मुकद्दस हराम यती हूं नफिल। बहरहाल ये काम हुआ है। सैयदुल मुरसलीन, आखिरुल अंबिया, खातमुन नबीयीन, मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे लिए भी निजात का यह रास्ता खुला हुआ है। इसमें कोई रुकावट नहीं। मेहनत चाहिए, डिटर्मिनेशन चाहिए, अज़्म मुसम्मम चाहिए। बाकी ज़ाद राह अल्लाह फराम करेगा। और आखिरत की कामयाबी फहुअल मतलूबुल असली, असल में हमारा मकसूद और मतलूब वही है। तंजीम और जमात का जिक्र आया है तो मैं चाहता हूं कि कुछ थोड़ा सा अपनी तंजीमी दास्तान भी आपके सामने रख दूं। वो जो कहते हैं एक मिसरा अगरचे अच्छा नहीं है, लेकिन यह कि बहरहाल इस वक्त मेरे मफहूम को अदा करने में मुमिद है कि मेरा मिजाज लड़कपन से आशिकाना था। इज्तिमाईयत को मिलजुल कर काम करने की मेरे अंदर शुरू से जो है वो एक ख्वाहिश रहती थी। हाई स्कूल की इब्तदाई क्लासेस में भी मैं अपना कोई ना कोई हल्का अहबाब बनाता था, उनके हफ्तेवार इज्तिमा करता था, उसमें कुछ छोटी छोटी तकरीरें जो हैं और भी मैं भी करता था। फिर चूंकि मैं समझा जाता था ज़्यादा होशियार और ज़्यादा ज़हीन और ज़्यादा अच्छा जो है तालिब इल्म, तो मैं उन्हें कुछ मदद भी करता था उनकी तालीम के अंदर बगैर किसी मुआवजे के। फिर मैं लाइब्रेरियाँ बना लेता था, उससे किताबें इशू करता था वगैरह वगैरह। हाई स्कूल के आखिरी दो सालों में बहुत एक्टिव रहा मैं, और मुस्लिम स्टूडेंट्स फेडरेशन जो मुस्लिम लीग का स्टूडेंट विंग था उसमें मैंने बहुत भरपूर काम किया फ़ाल तरीके पर। ज़िला हिसार की फेडरेशन का मैं जनरल सेक्रेटरी था, और मेरा दौरा रहता था, हांसी जा रहा हूँ, सरसे जा रहा हूँ, मुख्तलिफ मकाम पर जाकर ऑर्गेनाइज काम करता था। 1947 में पाकिस्तान आ गए और मैट्रिक भी मैंने कर लिया, कॉलेज की ज़िंदगी शुरू हुई। तो ये जो मेरी नौजवानी के 10 बरस हैं वो मैंने पूरे फ़ाल तरीके पर, बहुत फ़ाल तरीके पर, पूरे नज्म की पाबंदी के साथ और अपनी तमाम तर सलाहियतों को बरूए कार लाते हुए तहरीक जमात इस्लामी की नज़र की है। 7 साल इस्लामी जमीयत तलबा में और फिर 3 साल जमात इस्लामी। जमात इस्लामी से जब मुझे मायूसी हुई, और उसकी मैं अब दास्तान में नहीं जाना चाहता, मेरी ये दास्तान जो है 2 किताबों में लिखी हुई मौजूद है। तहरीक जमात इस्लामी एक तहकीकी मुताला, ये तो तज्जिया है जमात इस्लामी क्या थी, क्यों बनी थी, कैसे बनी थी, कब तक उस नहज पर चली, फिर कब बदली, क्यों बदली, और उस बदली और तब्दीली की नौयत क्या थी। फिर एक और है तारीख जमात इस्लामी का एक गुमशुदा बाब, क्योंकि ज़बरदस्त हंगामा जो हुआ था 1957, उसमें जमात इस्लामी में इख्तलाफ, बहुत से लोग अलहदा हुए थे, छोटे भी बड़े भी। मैं छोटों में शायद सबसे छोटा था और बड़ों में सबसे बड़े मौलाना अमीन हसन इस्लाही थे। बहरहाल जमात इस्लामी के से मायूस होने के बाद और अलहदगी इख्तियार करने के बाद 1957 में अब फिर मैंने जमात की तलाश शुरू की, जिसका कि मैंने आपके सामने जिक्र किया, जमात तलाश करो। इस जमन में यह है कि एक ख्याल ये था कि ये जो बड़े लोग जमात से अलहदा हुए हैं ये अब कोई जमात साजी करेंगे। इस्लाही साहब से बहुत सी तवक्कोआत थी, उन्होंने कुछ अटेम्प्ट्स भी की लेकिन वो नीम जनाना थी, हाफ हार्टेड थी, कोई कामयाबी नहीं हुई, मायूसी हुई। फिर मैंने एक अटेम्प्ट की जो उस वक्त की दूसरी बड़ी तहरीक चल रही थी तबलीगी जमात की, मैंने तकरीबन 2 साल पौने 2 साल उसके साथ उसके करीब रहकर मैंने बसर किए। चिल्ला लगाने की नौबत तो कोई नहीं आई थी, लेकिन यह कि मैंने से रोजे बहुत से लगाए, डाइविंड के चक्कर लगाए। फिर एक बहुत बड़ा इज्तिमा इनका उस जमाने में हुआ था, उस जमाने के हिसाब से 15,000 की हाजिरी बहुत बड़ा इज्तिमा था। मैं उसके लिए कोयटे गया और वहां पे मैंने अकाबरीन से भी गुफ्तगू की, लेकिन बिल आखिर मैं मायूस हुआ कि इस जमात के तसव्वुर में इज्तिमाई निज़ाम है ही नहीं। ये मजहब के तसव्वुर पर कार फरमा है, दीन के तसव्वुर पर नहीं है। किसी इनकलाब का को फिक्र सोच उसका ख्याल भी उनके करीब से भी नहीं गुजरा है। और यह कि इस जमात में कोई तब्दीली कबूल करने की सलाहियत सिरे से मौजूद नहीं है। बहरहाल उसके बाद से लेकर 1958 से 1965 तक अब मैं यही काम करता रहा कि एक तरफ तो अपना पुराना सबक याद रखने के लिए दरस कुरान हर जगह, कराची चंद कुछ अरसे के गया, वहां पे दरस कुरान, लाहौर में दरस कुरान, रमजान को सुबह को दरस कुरान। दरस कुरान मेरा जो है जमीयत तलबा के जमाने में भी और जमात इस्लामी के जमाने में भी बहुत ही मकबूल था। दरस कुरान के जरिए मैंने अपना बुनियादी फिक्र महफूज रखा, वो दोनों चीजें जिसका जिक्र मैंने किया था कि एक तो दीन का जामे तसव्वुर और एक फराइज़ दीनी का जामे तसव्वुर।
اس کے علاوہ میرے ذہن کا ایک ارتقا بھی اس دور میں ہوا ہے فلسفیانہ انداز میں، بہرحال اس کا بھی یہاں پر کوئی ذکر جو ہے کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تیسرا کام اس سلسلے میں میں اس زمانے میں کرتا رہا وہ والد صاحب مرحوم کی خدمت تھی۔ انہیں وہی بائی پولر ڈپریشن، جسے ہم نے پہلے تو سمجھا تھا شاید سکیزوفرینیا ہے، وہ بہت شدید حملہ ہوا تھا 1952 میں۔ تو 52 سے لے کر اور 65 تک 13 برس میں نے ان کی خدمت کی ہے، اور میں ان کے ساتھ بند کر رہ گیا تھا کہ ظاہر بات ہے میں نے ڈاکٹری پاس کی ہے، اب میں کہیں اور ہوں اور والد صاحب میرے جو ہیں وہ کسی اور ڈاکٹر کی کلینک کی خاک چھانتے پھریں، یہ صحیح نہیں ہے۔ میں ان کے ساتھ بند گیا، حتیٰ کہ ایک دینی کام میں شراکت کے لیے کراچی جانا ہوا تو وہاں بھی ساتھ لے کر گیا، وہاں انہیں دمے کی تکلیف ہو گئی تو واپس آ گیا۔ 1965 میں ان کا انتقال ہو گیا اور 1965 ہی میں لاہور منتقل ہو گیا اور میں نے اپنے مشن کا آغاز کیا۔ تو اس معاملے میں یہ ہے کہ جو اس کے بعد جو کچھ ہوا ہے وہ آپ کے سامنے میں پہلے ہی بیان کر چکا ہوں۔ پہلے حلقہ مطالعہ قرآن قائم ہوئے، پھر جو ہے انجمن خدام القرآن، پھر قرآن اکیڈمی، پھر قرآن کالج، پھر اکیڈمیز کا سلسلہ شروع ہوا، سب سے آگے جل کر سب سے بڑی بات تنظیم اسلامی 1975 میں قائم ہوئی۔ 72 میں مرکزی انجمن خدام القرآن قائم ہوئی تھی، 75 میں تنظیم اسلامی۔ اس وقت سے لے کر میں اس کا سربراہ رہا ہوں، میں اس کا مؤسس رہا، میں اس کا داعی رہا۔ آج سے یہ 3 سال پہلے جب میرے وہ ڈپریشن کی شدت پیدا ہوئی ہے، اور وہ ہوئی تھی جیسا کہ میں بتا چکا ہوں آپ کو افغانستان کے واقعے سے، تو اس وقت پھر میں نے یہ ذمہ داری منتقل کر دی، اور اس کے لیے موضوع ترین میری نگاہ میں بھی، لیکن وہ بہت طویل سلسلہ مشاورت کے بعد، آغاز میں میرے ذہن میں ان کا نام نہیں تھا، کسی اور کا تھا، لیکن یہ ہے کہ بہرحال دستور میں اول روز سے یہ طے تھا کہ مجھے یہ اختیار ہے کہ میں اپنی زندگی ہی میں اگر کوئی میں مجبوری محسوس کروں، معذوری محسوس کروں تو اپنا جانشین نامزد کر سکتا ہوں۔ لیکن یہ نامزدگی میں نے مشورے کے لیے، میں نے لوگوں کے ساتھ مشاورت کے بعد جو ہے وہ کی۔ تو الحمدللہ کہ عزیزم حافظ عاکف سعید اب امیر تنظیم اسلامی ہے، پہلے وہ مجھ سے بعت تھے، اب میں ان سے بعت ہوں۔ اس طریقے سے تنظیم اسلامی میرے نزدیک، جو میں نے 4 معیارات آپ کے سامنے رکھے تھے، میرے نزدیک ان 4 معیارات پر بتمام و کمال نہیں تو کم سے کم درجے میں اگر پوری اترتی ہے تو صرف تنظیم اسلامی ہے۔ میں اس کا ایک ادنا رفیق ہوں اور میں معمور ہوں، میں نے بیعت سب و تعت المعروف اپنے بیٹے کے ہاتھ پر کی ہے۔ تو میں آپ سب حضرات کو بھی دعوت دیتا ہوں کہ سنجیدگی سے تنظیم کے بارے میں غور کیجئے، اور اگر مجھ سے کوئی محبت ہے یا میری کسی رائے کا آپ کو احترام ہے، میرے سوچ اور میرے فکر سے آپ کو اتفاق ہے، اگر آپ میرے خلوص نیت پر کچھ اعتماد کرتے ہو تو آپ کو اس راستے پر آنا چاہیے۔ اگر ادھر آپ قدم نہیں بڑھاتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ساری باتیں جو ہیں وہ زبانی کلامی ہیں، صرف کہنے کی باتیں ہیں، اس سے آگے در حقیقت میرے ساتھ آپ کا کوئی حقیقی قلبی اور ذہنی تعلق نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ اس سے آپ کو آگے قدم بڑھانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات۔